Someone has long legs on them. Tarak sahab na rabta karo. جو نہایت مہربان رحم کرنے والا، جو عزت دینے والا، جو رزق و رزاق جس نے پیدا کیا اور جس کے قبضے میں میری روح ہے. آج ہمارا جو لیکچر ہے وہ پچھلے ہی لیکچر کی کنٹینیوٹی ہے، اور یہ ایج وائز ڈیزیز ہمارے چار پانچ لیکچر ابھی اور کھا جائے گی. ہم نے کوشش کی کہ ہم یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ بجائے ہم زیادہ ایریے میں فوکس کریں، ہمارے پاس کوئی پیشنٹ آتا ہے، وہ بچہ ہے، بوڑھا ہے، جوان ہے، تو ہم اس ایریے میں فوکس کریں کہ اس کو کیا کیا بیماریاں ہو سکتی ہیں، تاکہ آسانی سے ہم جو دو دو گھنٹے کی گھنٹے گھنٹے کی ہسٹری ہے، ٹیسٹ ٹیکنگ ہے، اس سے بچ سکیں. اور یہ سارا جو کلینیکلی میرا ایکسپیرئنس ہے کہ ہم نے کتنا جلدی کس ایج میں کون سی بیماری، کیسے اس کو پکڑیں، کیسے اس کو دیکھیں، کون سی دوائیاں اس ایج میں افیکٹو ہوتی ہیں، تو وہ ہم نے میں نے آج سے کوئی 15 سال پہلے بھی یہ لیکچر دیا تھا، بیچ میں کچھ گیپ رہا، پھر لوگوں نے کہا کہ جی دوبارہ شروع کریں، تو ہم نے اس کو دوبارہ اس لیے کہ آپ کے پاس ایک بچہ آتا ہے، ایک جوان آتا ہے، عورت آتی ہے، مرد آتی ہے، مرد آتا ہے، تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ اس کو کیا کیا ہو سکتا ہے، تو بجائے کہ آپ اے سے زیڈ تک پوری کہانی کریں اور پھر سنیں، تو اس یہ ایک آسانی ہم نے پیدا کی ہے کہ پچھلا جو لیکچر تھا میرا اس میں ہم نے کیا تھا کہ پری نیٹل، پیری نیٹل اینڈ پوسٹ نیٹل. پری نیٹل کے پیدائش سے پہلے جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اس وقت اس کے ساتھ کیا کیا ہو سکتا ہے، کون کون سی بیماریاں ہو سکتی ہیں جس سے بچہ پیدا وراثتاً بیماریاں لے کے پیدا ہوتا ہے، وہ پچھلے لیکچر میں میں نے ڈسکس کیا. پھر پیری نیٹل پیدائش کے دوران بہت سارے واقعات ہو سکتے ہیں، اس کو ڈسکس کیا. پھر ہم نے ایک سال تک یہ ڈسکس کیا تھا پوسٹ نیٹل، پیدائش کے بعد کیا ہو سکتا ہے. اب ہم کریں گے 1 سال سے 12 سال تک، کہ ہمارے پاس 1 سال سے 12 سال کا بچہ آتا ہے تو اس کو کیا کیا بیماریاں ہو سکتی ہیں، ہم اس پہ فوکس کریں گے. اور اس کے بعد پھر ہم 12 سے 18 18 سے 40، پھر 40 سے 60، پھر 60 سے اوپر جائیں گے. تو ہم ایج، جب ہم کسی مریض کی ایج دیکھتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اس کو کیا کیا ہو سکتا ہے، کم از کم 70-80% اندازہ آپ کو ہونا چاہیے، صرف دیکھنے سے آپ کو اندازہ ہونا چاہیے. اور آپ اس ایریے میں فوکس کا پتہ ہونا چاہیے، اس ایریے کی دوائیوں کا پتہ ہونا چاہیے. تو آج ہم 1 سال سے 12 سال کا جو ہمارے پاس گروپ ہے اس کو ڈسکس کریں گے. اس سے پہلے ہمارے چونکہ لیکچر میں جو ہمارا روٹین کا لیکچر چلتا ہے اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ ایک تو ہم آرگینن کو پڑھتے ہیں، کوئی ایک آدھ کلاس اس میں ہوتی ہے، پھر میرے ساتھ کوئی نہ کوئی ایکسپرٹ بھی ہوتا ہے، اسپیشلسٹ کسی شعبے کا ہوتا ہے، کوئی کارڈیولوجسٹ ہوگا، کوئی ریڈیولوجسٹ ہوگا، کوئی پیتھولوجسٹ ہوگا، کوئی گائناکالوجسٹ ہوگا، کوئی آئی اسپیشلسٹ ہوگا، اس طرح کے بور سکن کا. لیکن چونکہ یہ جو ایج وائز سیریز تھی میں نے اکیلے کرنا تھا، لہٰذا ہم نے ابھی تک دوسرے بندے کو ساتھ شامل نہیں رکھا ہوا، کہ یہ ٹوٹلی ہمارا تھراپیوٹک انداز تھا اس کو ایڈریس کرنے کا، کہ ہم تھراپیوٹکلی ایج وائز ڈیزیزز کو کیسے ایڈریس کرتے ہیں. جب ایج وائز ڈیزیزز ختم ہو جائے گی تو پھر ہم کسی اور ٹاپک پہ جب جائیں گے تو پھر کوئی نہ کوئی ساتھ دوسرے شعبے کا اسپیشلسٹ بھی آئے گا. اس میں ہم یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں جو انیمن کا اصول ہے کہ ہم بیماری کیا ہے، اور سملر لا جو ہے وہ یہی کہتا ہے کہ پہلے بیماری کو سمجھیں اور پھر دوا کو سمجھیں، پھر دونوں کو کمپیریزن کر کے، سملر یہی ہے.
तो उसमें हम बीमारी को समझते हैं, हमने बेशुमार बीमारियों को समझा, बेशुमार बीमारियों पे बात हुई, बेशुमार अद्वियात पे फिर बात होती है। तो एक तो हिस्सा वो है जो पैथोलॉजी है, एनाटॉमी है, फिजियोलॉजी है, उसको हम समझने की कोशिश करते हैं, और दूसरे हिस्से में हम थेरापूटिक पॉइंट ऑफ व्यू से कि इसकी दवा क्या बनती है। और फिर हम एक बात ऑर्गेनन पे भी हम कोई ना कोई क्लास डिस्कस करते हैं कि असूल इलाज क्या है, इलाज के कुछ असूल भी होते हैं ना, कुछ प्रिंसिपल्स भी होते हैं, उसको भी डिस्कस करते हैं। तो आज मेरे पास जो फ्रोजम है, फ्रोजम लाएं जी, वो ये कहता है क्योंकि ये सारा इस बात पे डिस्कस कर रहा है जो दो पहले अफ्रोजम है ना, उसमें भी उसने ये कहा है कि बाद दफ़ा हम गलत दवा का इस्तेमाल कर बैठते हैं। अगर वो दिखा दें तो ज़्यादा इनको समझ आएगा, नए लोग भी हैं इसमें। दी गई दवा की अलामत में ऐसी कोई अलामत न हो जो मुकम्मल तौर पर मर्ज़ की मखसूस और गैर मामूली अलामत से मिलजुल जुलती हो, बल्कि अगर दवा आम गैर वाज़ह तौर पर बयान की गई हो और अलामत और गैर मुइना हालतें से मिलती हो, अगर मालूम दवाओं में से कोई भी होम्योपैथिक तरीके के मुताबिक मुनासब ना हो, तो मालज इस गैर होम्योपैथिक दवा से फौरी तौर पर कोई उम्मीद अफजा नताइज हासिल नहीं कर सकता। वो ये कहता है, इधर आ जाओ भाई, वो ये कहता है कि अगर आपने दवाई गलत सेलेक्ट की और बहुत छोटी छोटी अलामात पे सेलेक्ट कर दी, तो फिर आप ये तवक्को ना रखें कि आपको कोई अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अद्वियात की फरावानी और उनके खालिस अमल के बारे में मैं इल्म की वजह से इस तरह के केस बहुत कम हो चुके हैं। अगर अद्वियात के बारे में बुरे असरात हों तो ज़्यादा सही और मुमासल दवा देने से ये कम हो सकते हैं। वो कहते हैं अगर दवा के बुरे असरात मरतब हो रहे हैं, लेकिन अब वो शुरू के वक्त की बात करता था, उस वक्त दवाओं की कहता है तादाद कम थी, अब चूँकि तादाद ज़्यादा हो गई है तो हमें मुमासल जो बिलमिसल दवा अभी हमें मिल सकती है, और अगर बिलमिसल दवा नहीं है तो हमें उससे ये तवक्को नहीं करनी चाहिए कि ये अच्छे रिजल्ट होंगे। दवा वही ज़्यादा अच्छे रिजल्ट प्रोड्यूस करेगी जो बिलमिसल होगी। अगर पहले दी गई गैर मौजू होम्योपैथिक दवा से कुछ देर के लिए इजाफी अलामात उभरती हैं, तो हम हाद मामले में दवा की पहली खुराक के असर को ज़ाया नहीं होने देते और ना ही मरीज को दवा के पूरे असरात असर पजीर होने देते हैं। अगर वो कहता है कि दवा आपने गलत सेलेक्ट कर दी स्पेशली एक्यूट डिजीज में, तो फिर हमारे पास वक्त बड़ा कम होता है कि पहले उसको एंटीडोट करें फिर नई दवा का इस्तेमाल करें। तो वो ये कहता है यहाँ आपको इजाज़त है कि आप फौरी तौर पर आप ये समझ गए हैं कि मैंने कुछ गलत कर दिया, तो अगली टोटलिटी इनामात को दे के दोबारा दवा को अप्लाई करते हैं। लेकिन क्रॉनिक डिजीज़ में ऐसा वो कहता है नहीं चलेगा, उसके लिए आप एंटीडोट करके आपके पास टाइम होता है। एक्यूट में बाज़ दफ़ा जानलेवा डिजीज़ होती हैं, आपके पास टाइम नहीं होता, इसलिए उसने इजाज़त दे दी एक दवा दी आपको गलत होगी तो दूसरी दवा आप अप्लाई कर सकते। लेकिन अब हम उसमें ये नहीं देखते कि हम दवा का वो कह रहा है कि पूरा असर होते देख लें कि जी 5 दिन लगेंगे 10 दिन दवा पूरा अपना असर दिखाएगी तो हम उसका इंतज़ार करेंगे, हम उसका इंतज़ार नहीं करेंगे क्योंकि आनन फानन बीमारी है, ये आनन फानन जान भी ले सकती है, लिहाजा हम लंबे इंतज़ार में नहीं पड़ते। लंबे इंतज़ार में हम कहाँ पड़ सकते हैं? क्रॉनिक डिजीज में। एक्यूट में हमें मिनट 2 मिनट के अंदर रिजल्ट प्रोड्यूस करना होता है, इसलिए आपको वो इजाज़त दे रहा है कि आप अगली दवा दे सकते हैं। लेकिन आप बीमारी की तब्दील शुदा हालत के नए सिरे से पड़ताल करते हैं, मतलब उस नए सिरे से पड़ताल करें कि यार क्यों गलत दे दी क्या किया, तो दोबारा उसको री एनालिसिस करें और उसको प्रिस्क्राइब करें। और हम बीमारी की असल अलामात को नई पैदा शुदा अलामात में जम करके, वो कहता है जो नई पैदा हो गई है पुरानी पर ऐसी दवा ढूंढें कि ये नई जो हो गई पुरानी जो, इसको आपस में जम कर लें, इकट्ठा कर लें और फिर नई दवा तजवीज़ कर दें। अब आते हैं टॉपिक पे।
हमारे पास जो टॉपिक है आज 12 साल और एक साल से 12 साल है, इसमें हम दो हिस्से इसको तकसीम करेंगे। एक डिजीज़ जो हमारी ऑर्डनरी डिजीज़ हैं, जनरल डिजीज़ हैं बच्चों की, चूँकि जिसमें नज़ला ज़ुकाम है, बुखार है, जैसे बेड वेटिंग है, वर्म है, इस तरह की जो डिजीज़ हैं उसको हम आम डिजीज़ में रखेंगे, और एक हम स्पेशल डिजीज़ में भी रखेंगे। दो हिस्से मेन करते हैं, स्पेशल डिजीज़ जिनमें बच्चे माजूर हो जाते हैं, स्पेशल चाइल्ड्स हैं, मतलब सुनते नहीं, वो बोलते नहीं, कोई कॉन्जेंटल डिजीज़ हैं, उनको जेनेटिक कोई डिसऑर्डर है, तो वो हम एक, चूंकि अगर हम इसको मिक्स कर लेंगे तो हम बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि वो भी एक बहुत बड़ा टॉपिक है, जो कॉन्जेंटली डिसऑर्डर्स हैं, जो पैदाशी माजूरी हैं या पैदा होने के बाद कोई माजूरी हो गई है, लेकिन जो अबनॉर्मल चाइल्ड हैं या स्पेशल चाइल्ड हैं उसको मैंने दो एक हिस्सा अलहदा ही कर दिया, उसको हम अलहदा पढ़ेंगे, इसको अलहदा पढ़ेंगे, ताकि आप जब बच्चा किसी को देखें, कि अबनॉर्मल बच्चा जब आपके पास आता है तो आपको पहली लुक में ही पता चल जाता है कि ये बच्चा अबनॉर्मल है, लिहाजा उसको हम अबनॉर्मल की उस फील्ड में जाके देखेंगे कि भाई इसको दिल का सुराख है, इसको फिट्स पड़ते हैं, ये सुनता नहीं है, ये ऑटिज़म का शिकार है, ये MR है, मल्टी रिटार्डेड है, ये पन्नी है, ये क्या है, मतलब वो हम उस कैटेगरी में जाके देखेंगे, लेकिन इसको हम यहाँ से तकसीम कर देंगे। अब ये नहीं कि आपके पास 200 बीमारियाँ ये भी हैं और 150-200 ये भी होगी, तो 400 बीमारियाँ जब बयाक वक्त आपने उसको अपने माइंड में रखना कि ये कहीं अब नॉर्मल है, सुनता नहीं, बोलता नहीं, चलता नहीं, तो वो फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए हम इसको सेपरेट करते हैं। कुछ समझ आया? थेरेप्यूटिक, क्योंकि मैं रोज़ क्लिनिकली ये चीज़ें फील करता हूँ, रोज़ फेस करता हूँ, लिहाजा हमने इसको सेपरेट कर दिया है, और वो आपको देखने से ही बच्चा अंदाज़ा हो जाता है कि यार। अब ये जो दूसरे बच्चे होते हैं ना ऑर्डिनरी डिजीज वाले, ये देखने में आपको एक एकदम आपको नहीं पता चलेगा कि इसकी लुक अब नॉर्मल है, लिहाजा ये आपने उस अंदाज में इसको उसको देखना। आए जी आगे चलते हैं, नेक्स्ट। अब हमारे पास जो बच्चा आते हैं, देखें जब बच्चा चलना शुरू करेगा, साल का बच्चा जो है ना खड़ा हो जाता है, 6 महीने का बैठ जाता है, साल का खड़ा हो जाता है, और फिर उसने चलना, अब चलेगा तो वो गिरेगा भी, तो पहला सवाल आपका चोट पे बनता है, बच्चा गिरा तो नहीं, भी चलेगा तो गिरेगा, सीढ़ियों से क्रॉल करके नीचे आ जाएगा, बेड से गिर जाएगा, क्योंकि बच्चा जो है जब पैदा, आप जानवरों को भी बच्चे देखें ना, जो गिरते हैं, उठते हैं, उठते हैं, गिरते हैं, फिर चलते हैं, तो इसी तरह इंसानों के बच्चे भी जो कोशिश उनकी होती है कि वो भागे, दूसरे बच्चों को देखेंगे कि ये दौड़ रहा है, मैं क्यों ना दौड़ूं, तो वो उसकी टांगों में उतनी सख्त नहीं होती, तो वो गिरेगा ज़रूर। तो मोस्ट कॉमन एक फीचर ये आता है कि इंजरी आ जाती है, तो हमने इंजरी को फोकस करना है कि बच्चा गिरा तो नहीं, ये सवाल बनता है आपका। और अगर ओके, हाँ जी गिरा है, चाहे उसको फिट्स पड़ रहे हैं, उसको बुखार हो गया, उसको दर्द है, वो रो रहा है, वो चीख रहा है, तो फिर आपने इंजरी को ही कंसीडर करना है। तो एक सवाल आपका पहला बनता है कि बच्चा कहीं चोट तो नहीं लगी। केस टेकिंग तो आपको पता ही ना, वो तो बहुत सारी बार वो सारी लवाजमात पे बच्चे का नाम क्या है, वालद का नाम क्या है, कहाँ से आया, उम्र कितनी है, ये तो पहले आप लिखेंगे, उसके बाद इंजरी का सवाल बनता है, बच्चा गिरा तो नहीं, गिरा, उसके बाद फिट्स पड़ते हैं, उसके बाद बुखार होता है, उसके बाद रोता है बच्चा, उसको चीख है, डीप फ्रैक्चर कुछ हो गया, उसको हम डील करेंगे। उसके बाद जब बच्चा देखे, बच्चे को कोई एक नेक्स्ट क्वेश्चन आप पे बनता है कि बच्चे को किसी ने डराया तो नहीं, कोई हरासमेंट तो नहीं हुई, किसी ने मारा तो नहीं उसको, तो बच्चा जो है ना एकदम फियर का शिकार हो जाता है, और उसको आप उसको किसी ने मार भी दिया, किसी ने डांट, फिर भी बच्चे को बुखार हो जाएगा, फिर इवन डांट डपट से बच्चे को फिट्स पड़ सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आपका फिर इस पे भी बनता है कि बच्चे को किसी ने डांटा तो नहीं। अब अक्सर माएँ आके कहती हैं, ओ जी इसको डांट देना, इसको गश्त पड़ जाती है जी, बच्चा बेहोश हो जाता है जी, बड़ी मुश्किल से नॉर्मल होता है।
तो बच्चे होते हैं बेसिकली सेंसिटिव, बहुत ज़्यादा होते हैं, वो आपसे ये तवक्को नहीं करते कोई हमें मारेगा, कोई हमें डराएगा। तो लिहाजा ये अब्यूज़, इसमें अब्यूज़ आगे जाके सेक्चुअल अब्यूज़ आ जाएगा, पनिशमेंट आ जाएगी, डंडा मार दिया स्कूल में किसी ने, टीचर ने, तो ये बड़ा ज़रूरी है। और बाद बच्चे स्कूल जाना छोड़ देते हैं कि टीचर के बिहेवियर से, उसकी मार से, उसके फियर से, उसके होप से, और वह सारी ज़िंदगी पढ़ते ही नहीं है फिर। तो ये जजमेंट करना बड़ा ज़रूरी है, इस पे फोकस करना बहुत ज़रूरी है, इंजरी पे और अब्यूज़ पे। फिर आगे एक कहानी और शुरू हो जाती है, बच्चा जब स्कूल जाना शुरू हो जाता है ना, अब बच्चा छोटा बच्चा तो है ना, छोटे साल, दो साल, तीन, बच्चे शरारती होते हैं, किसी कोई घर में मेहमान आया, कोई बड़ा आया, कोई पड़ोस में चला गया, इधर उधर निकल गया, वो तो, मतलब वो तो रुकते नहीं ना, तो वो कोई डांट डपट करता है, तो वो बच्चा जो है ना वो सहम जाता है, डर जाता है, और उसको टेम्परेचर हो सकता है, उसको कोई फिट्स, इवन फिट्स तक भी होते हैं, मैंने देखे हैं। दूसरा, जब बच्चे स्कूल गोइंग जा होते हैं तो वहाँ भी बड़े मसाइल हैं। मैं अक्सर पेरेंट्स को कहता हूँ कि कभी भी अपने बच्चे को अच्छे स्कूल में ना दाखिल कराएं, बड़े स्कूल में, जब महंगे स्कूल में, अच्छा अच्छे स्कूल के मतलब है कि महंगे स्कूल में, जो अच्छा स्कूल आम उसी को कहते हैं जो फीसें ज़्यादा रहते हैं। उसका वजह ये होता है कि बच्चा वहाँ बड़ा डिस्ट्रॉय होता है। गोरों ने बड़ा मज़े का निज़ाम रखा हुआ है, एक यूनिफॉर्म, एक गाड़ी, डाइनिंग उसको वहाँ ही मिलेगा, खाना पीना भी वहीं मिलेगा। हमारा बच्चा कोई सुजुकी पे जा रहा होता है, कोई बस पे जा रहा होता है, कोई साइकिल पे बाप छोड़ के आता है, कोई स्कूटर पे, कोई किस पे, कोई रिक्शे पे जाता है, किसी की कोई मछली गड्डी में उतर रहा होता है, बड़ी कार में, तो बच्चा वहीं स्पाइल हो जाता है, वहाँ बड़े मसाइल हैं। और ये एजुकेशनिस्ट जो थे उन्होंने कोशिश तो की है कि वन सिस्टम ऑफ स्कूलिंग हो जाए, यूनिफॉर्म एक हो जाए, वहाँ डाइनिंग एक टेबल पे, आप घर से फूड ना लेके जाएं, तो कुछ इस तरह की सिमिलरिटी हो, तब ये बड़ा साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट है बच्चों को, हमने इसको भी एड्रेस करना होता है। और बेशुमार बच्चे स्कूल में जाके, कॉलेज में जाके, उन्होंने पढ़ना, उनको सर दर्द शुरू हो जाएगा, उन्होंने पढ़ना शुरू छोड़ देते हैं। वो बच्चा चूंकि इनोसेंट होता है, मासूम होता है, उसके जहन में होता है कि हम सारे इक्वल हैं, बराबर हैं, वो ये कहता है ये इस गाड़ी में आता है, मैं कैसे साइकिल पे जाता हूँ, तो वो सारी जो सोच है उसको किसी तरीके से, ये तो हुकूमतों का काम है, सोसाइटीज़ का काम है, लेकिन डॉक्टर का ये काम है कि फिर उसको एड्रेस कैसे करते हैं, उसकी मेडिसन्स हैं, हम तो मेडिसन के ज़रिए एड्रेस कर सकते हैं, या पेरेंट्स को हम एडवाइस कर सकते हैं कि भाई आपने स्कूलिंग इसकी कहाँ रखी हुई है, कैसी रखी हुई है, तो ये आपका फ़र्ज़ बनता है। ये और बेशुमार हमारे जो थर्ड वर्ल्ड के बच्चे हैं वो इस वजह से बीमार, और फिर क्या करेंगे, वो फ्रस्ट्रेटेड होंगे। अब फ्रस्ट्रेशन के दो रिएक्शन आते हैं, जब बंदा फ्रस्ट्रेशन होता है तो क्या करता है, सबसे पहले आए कि दूसरे को कोई पत्थर दे मारेगा, डंडा मारेगा, छुरी मारेगा, गोली मारेगा, कुछ करेगा। अगर वो ये नहीं कर सकता तो उसने अपने आप को नुकसान पहुंचाना है। और अक्सर बच्चे जो है हमारे फिर ड्रग्स की तरफ चले जाते हैं, कोई सूटा मारेगा, कोई चस पिएगा, कोई फ्यून खाएगा, कुछ करेगा, किस किस्म के इल्लतों में पड़ जाते हैं। तो ये वो ऐसी ग्रोइंग एज है, 12 साल में भी बच्चे जो है ना, आप मैंने देखा स्मोकिंग करते हुए, 11 साल, 10 साल ड्रग्स पे लगे जाते हैं, घर से स्कूल जाएंगे, भाग जाएंगे, बहुत बहुत सारे मसाइल हैं। ये जो हम मेडिसिन से एड्रेस करेंगे, और अगर आपके पास पेरेंट्स आपकी बात सुनते हैं तो उस हवाले से भी हम उसको एड्रेस करेंगे। ये बड़ा ख़ास एलिमेंट है, इसको हम डिटेल फिर मैं मेडिसिन भी आगे जाके, पहले मैं आपको चीज़ें बताता जाऊँगी ताकि आपके जहन में बात बैठती जाए कि क्या एज वाइज डिजीज की कितनी अहमियत है। क्योंकि हमारे डॉक्टर के पास बड़े, ये भी बड़े मसाइल हैं उसके साथ, उसके साथ ये मसाइल हैं कि जिस कॉलेज में वो पढ़ा होता है वो कॉलेज वाले भी बड़े हजरत होते हैं, ठीक है, कोई बेसिक भी नहीं पढ़ाई होती, बस इम्तिहान की 10 सवाल की प्रिपरेशन करा के इम्तिहान दिया, पास किया, फीस ली,
फिर जब पास भी कर जाते हैं तो वो कहीं जैसे एलोपैथिक में होता है, वो जाके साल का जो है वो उसको ट्रेनिंग हाउस जॉब करते हैं। हमारे यहाँ कोई हाउस जॉब का भी कोई ऐसा निज़ाम मौजूद नहीं है कि बाकायदा से कोई बंदा जो पास करके निकलता है तो कोई ट्रेनिंग करे। तो हमारे बड़े ये मसाइल हैं, और इन्हीं मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए हमने ये थोड़ा सा जो हम कुछ कर सकते थे, हमने कैंपिंग भी लगाई, हमने कैंप भी करते हैं, हम फिर लेक्चर्स में भी लोगों को गाइड करते हैं कि यूँ। और अल्लाह का शुक्र है पिछले 20-25 साल में हमने जितना हम कर सकते थे, खुदा ने जितनी सकत दी हम उतना करें। तो ये ज़रूरी था कि हमारा बेसिकली एजुकेशन स्ट्रक्चर भी ठीक नहीं है, और हमने खैर उसको इसलिए नहीं छेड़ा कि उसके लिए एक और जदोजहद की ज़रूरत है। और मेरा ज़िंदगी का मकसद ये था कि मैं अपने जो डॉक्टर्स हैं जो निकल के आ गए हैं, मार्केट हो गए हैं, जो प्रोडक्ट मार्केट हो गया, उसको तो किसी तरीके से संभालें ना। अगर हम बेसिक उस एजुकेशन के चक्कर में पड़ जाएंगे तो फिर हमारे लिए ये मसला कि जो लाख बंदा 70-80 हज़ार बंदा घूम रहा है तो ये तो बेरावा हुआ है उसके, तो वो शुतर बेमुहार की तरह घूम रहा है, इसका तो कोई वाली वारस नहीं है इसके। तो इसको हमने कहा कि पहले इसको कहीं से लेके चलें, इनको कोई समझाएं कि ताकि ये तो मार्केट हो चुके हैं, ये पब्लिश हो गए हैं, ये निकल चुके हैं, कोई मोहल्ले में बैठा हुआ है, कोई बाजार में बैठा हुआ है, कोई दफ्तर में काम शुरू उसने किया हुआ है। तो कम अज़ कम मैंने ये सोचा कि हम इनको किसी तरीके से संभालें जो प्रोडक्ट निकल चुकी है, और जब ये समझ जाएंगे, ये कोई बेहतर रिजल्ट प्रोड्यूस करने शुरू कर देंगे तो फिर भी हमारी कुछ से जो है उस तरफ भी हम कर रहे हैं, समझा रहे हैं, कुछ नेशनल काउंसिल से भी बात होती है, कॉलेजेस वालों से भी बात होती है, उनके अपने मसाइल हैं। लेकिन हमने ये कहा कि फील्ड में जो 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 लाट हमारी बाहर आ चुकी है या जो पहले से मौजूद है, उसका तो कोई ट्रेनिंग का कोई बंदोबस्त किया जाए। और ये शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत हो गया है कि नेट शेट पे, यूट्यूब पे लेक्चर निकल जाते हैं, लोग जहाँ जहाँ बैठे हैं, अदरवाइज़ तो इतना घट करना, जगह जगह पहुँचना, ये बड़ा मुश्किल काम था। ये एक जदीद दौर के जो तकाजे हैं उसने ये आसानी पैदा कर दी है कि आज जहाँ बोलते हैं दुनिया सारी में वो बात पहुँच जाती है, सुनी जाती है। मेरी 15-20 साल से यही कोशिश रही है कि हम लोगों को ट्रेन करें, लोगों को ट्रेन करें, और वो जब ट्रेंड होंगे, वो रिजल्ट प्रोड्यूस होंगे, तो फिर ऑटोमेटिकली सिस्टम में बेहतरी आती जाएगी। अब आगे आ गया हमारे पास फीवर। आपके पास बुखार बहुत कंप्लेन लेके आता है बच्चा, अक्सर बच्चे को बुखार, और बुखार आप मिनटों में, घंटों में आप उतार सकते हैं। अगर आपको थोड़ी सी दवाइयाँ, 2-4-5-6 दवाइयों पे आपकी ग्रिप है, आप बुखार यूँ उतारेंगे। ज़्यादा लंबी चौड़ी लिस्ट नहीं हम आपको देंगे, बहुत शॉर्ट लिस्ट देंगे ताकि आपका आप परेशान ना हो, कंफ्यूज ना हो। बुखार आपको मैंने कहा इंजरी की हम आपको दवाइयाँ बता देंगे, आपको अब्यूज़ की आपको दवाइयाँ बता देंगे, आपको डिप्रेशन की, डिसअपॉइंटमेंट की दवाइयाँ बताएँगे, ताकि जिस जिस एरिया का बच्चा आपके पास आता जाता है, जिस जिस प्रॉब्लम का हम उधर एड्रेस करते जाएं। अब बुखार आ गया, उसके बाद इस स्टेज में एक और कंप्लेंट बहुत आती है, मोशन, डायरिया। फिर इसमें कॉन्स्टिपेशन आती है, बच्चों को कब्ज रहती है। फिर इसमें एक बहुत कॉमन इन्फेक्शन टॉन्सिलाइटिस का चलता है, एडिनाइड्स ऐड कर दें, एडिनाइड्स कम है, टॉन्सिल्स ज़्यादा है। फिर इसमें बच्चे आते हैं, क्योंकि बच्चों को हमारी माँ की कोशिश, हर माँ की कोशिश होती है कि मैं बच्चे को अच्छे, बच्चा होता है कि कभी बाहर गली में निकल गया, कपड़े पूरे नहीं पहने हुए, पैर नंगा निकल जाता है, तो उसको सडनली चेंज ऑफ टेम्परेचर से उसको बुखार हो जाएगा, उसको चेस्ट इन्फेक्शन, ये बहुत कंप्लेन आती है इस एज में। फिर निमोनिया हो जाएगा, फिर उसको वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन आ जाएंगे। अब इस एज में फिर बच्चों दूसरों से खेल, बच्चे के कंट्रोल नहीं होते। वेस्ट में इधर उधर तो बड़ा कंट्रोल होता है, बच्चा घर में रहेगा, बाहर नहीं निकल सकता स्ट्रीट में। हमारे बच्चे तो गलियों मोहल्लों में, यहाँ का बच्चा हो सकता है 1-1 किलोमीटर दूर निकल जाए,
फिर वहां से वायरल ले आता है, मीजल ले आता है, ओपिंग कफ ले आता है, चिकन पॉक्स ले आता है, ये इन्फेक्शन ले आता है, तो उसको हमने कैसे एड्रेस करना है। फिर हमारे यहाँ एलर्जी, चूंकि हमारे यहाँ पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, उसकी डस्ट की पोल्यूशन है, एयर पोल्यूशन है, हमारे यहाँ जो हमारा जो ये बड़ी जो गाड़ियों के धुएं की बड़ी पोल्यूशन है, पेट्रोलियम की बड़ी पोल्यूशन है, तो इस पोल्यूशन की वजह से हमारे यहाँ एलर्जी बहुत, फूड एलर्जी, फूड हमारा साफ़ नहीं है, फूड एलर्जी है, दूध बच्चा नहीं पी सकता, उसको दूध से कोई एग से किस चीज़ से, ये एलर्जी का भी बड़ा एक टॉपिक है। माँ आप कहे जी मेरे बच्चे को एलर्जी है जी, और अक्सर बच्चे डायग्नोज होके भी आए होते हैं कि हमारे बच्चों को एलर्जी है जी, वीट एलर्जी है जी, एग से एलर्जी है जी, दूध से एलर्जी है जी, नट से एलर्जी कॉमन है, उसको आपने कैसे एड्रेस करना है। कफ है, अस्थमा है, ये सारा चेस्ट इन्फेक्शन के साथ, चूंकि मैं हमने टॉपिक अलहदा अलहदा छोटे छोटे बना दिए ताकि आप इससे परेशान हो गए, ओ जी अस्थमा आ गया तो अब क्या करूँगा, किधर जाना है मैंने, अब कफ शुरू हो गया किधर जाना है, दवाइयाँ वही होंगी इधर से उधर से, आप उल्टा सीधा करके अगर आप जाएंगे तो दवाइयाँ तो वही होंगी, लेकिन अब कफ आ गया, अस्थमा, एलर्जी आ गई, वो ये तो बड़ा मसला है, अब क्या किया जाए, तो दवाइयाँ वही आपको मिलेंगी। अब इसमें आपको जो वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वायरल, उसमें मीजल है, चिकन पॉक्स है, मम्स है, हुपिंग कफ है, निमोनिया है, मेनिंजाइटिस है, अस्थमा, टाइफाइड, हर्पिस और नेजल ऑब्स्ट्रक्शन, ये कॉमन बच्चों की कंप्लेन आती है। और कान का दर्द बड़ा आता है, कान का डिस्चार्ज बड़ा आता है, फिर माँ अक्सर कहेगी जी मेरा बच्चा जो है वो कमज़ोर बड़ा है जी, वो खाता नहीं है जी, ब्लड इसकी नहीं बनता, तो अनीमिया बहुत कॉमन आता है, फिर जॉन्डिस आता है, पैदाशी जॉन्डिस आ जाता है, बाद में बच्चे चूंकि गंद बला कुछ ना कुछ खाते रहते हैं, पानी हमारा जो है वो साफ नहीं है, तो बहुत ज़्यादा जॉन्डिस जो है वो पानी, हेपेटाइटिस ए जो है वाटर से बहुत आता है, फूड से बहुत आता है, तो वो बच्चे हमारे उसका शिकार हो जाते हैं। फिर हमारे यहाँ एक कुछ मतलब ये इतनी ज़्यादा डिजीज नहीं है, लेकिन सीलिएक डिजीज़ बहुत ज़्यादा है, जो गंदम की टॉलरेंस नहीं होती, तो सीरियस डिजीज सबसे ज़्यादा होम्योपैथी के एड्रेस करती है इस एज में, जो बच्चे आते हैं ये ज़्यादा आपको इसी एज में मिलेंगे, 12 साल क्रॉस भी ये करते हैं लेकिन इस एज में आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगे बच्चे 12 साल तक सीरियस डिजीज़ के। फिर यहाँ नेफ्रोटिक सिंड्रोम आ जाता है, ये रेयर कम होते हैं बच्चे लेकिन आते हैं, आते सहर ही नज़र आएगा, पफी, सूजा हुआ हाथ पांव पे स्वेलिंग, समझेंगे ये दूर से पहचाना जाता है नेफ्रोटिक सिंड्रोम है। कम आते हैं, ये भी आते हैं, ये भी इसी एज में आएंगे। फिर रीनल कोलिकी मतलब स्टोन जो है, तो इस एज में स्टोन मिलता है, बहुत कम मिलता है लेकिन मिलता है। उसके बाद एक और बीमारी यहाँ बहुत सारी पैदा होती है जो बाद में जाके बड़ी कॉम्प्लिकेशन करती है, वो है रूमेटिक फेवर। ये रूमेटिक फेवर जो है ये अक्सर बच्चों को होता है, ये बेसिकली इसका गला खराब होगा, बुखार होगा, उसके बाद इसके जोड़ों में दर्द होगा और फिर ये जाके बैठ जाएगा दिल के अंदर। इसके लिए बड़ी खूबसूरत तारीफ है मेरे दोस्त हैं नियाजी साहब, वो कहते हैं रूमेटिक फीवर किस द जॉइंट एंड सिट इन द हार्ट, कि वो गले से स्टार्ट होगा, जॉइंट को टच करेगा और फिर जाके दिल में, फिर दिल के जो वाल्वर डिजीजेज हैं वो सारी ये और इसका सोर्स जो है वो बेसिकली स्ट्रेप्टोकोकस एक बैक्टीरिया है जो इसका सोर्स बनता है। आगे चलते हैं, बेड वेटिंग। अक्सर माएँ आके कहेंगी और बच्चे 8 साल का हो गया जी, 2 साल का हो गया, 4 साल, ओ जी ये पेशाब बिस्तर पे नहीं छोड़ता, ये बड़ी कंप्लेन। अच्छा ये ऐसी ऐसी मज़े की कंप्लेन है और मज़े के इसके होम्योपैथी में हाल ना, दुनिया के बाकी किसी चीज़ में हाल नहीं है इसके। वो कहता है जी बेड वेटिंग करता है, उनके पास कोई हाल नहीं है बेड वेटिंग का, और हमारे पास बड़ी मज़े की दवाइयाँ कि बेड वेटिंग ठीक हो जाती है। फिर वर्म, लॉस ऑफ एडिक। अच्छा स्कूल गोइंग बच्चों का दर्द बड़ा मशहूर है, स्कूल गोइंग बच्चे दर्द, एक तो वो कमज़ोर बच्चे जो होंगे उनको सर दर्द होगा क्योंकि उन पर वर्कलोड, इतनी इतनी किताबें हैं वो पढ़ना है, बच्चा बेचारा थक जाता है और अल्टीमेटली इनकी नज़र कमज़ोर हो जाती है, पहले सर दर्द होगा फिर नज़र कमज़ोर हो जाएगी, फिर ये वाइड करेंगे पढ़ने से, फिर स्कूल्स नहीं जाएंगे, तो इनकी मखसूस मेडिसन हैं इस एरिए के सर दर्द की, इसको हम कहते हैं स्कूल गोइंग हेडेक।
उसके बाद लॉस ऑफ एपे, अक्सर बच्चों को भूख नहीं लगती, उसकी भूख न लगने की एक तो उनके स्टोमक के डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स हैं, कोई पहले जॉन्डस की हिस्ट्री होगी तो तभी भूख नहीं लगेगी, फिर बच्चे जो है लेज खा रहा है, वो टफियाँ खा रहा है, वो क्या खा रहा है, वो उधर गंद बला खाता है और माँ भी बच्चा चूँकि रो रहा होता है, वो चलो इसको स्वीट पकड़ा दी और इसको ये लेज पकड़ा दो, उससे उसकी वैसे ही भूख शूख ख़त्म हो जाती है। लिहाजा ये है बट बहुत ज़्यादा, आप तो पहले तो अर्बन एरिया में थी, अब तो ये आप डॉक्टर वो है जो सोसाइटी की नस पे हाथ रखे, सोसाइटी के मसाइल को समझता हूँ। आप रहते पाकिस्तान में, आप यूरोप वाले बच्चों का इलाज करना छोड़ दें, आप इनका इलाज करें, अब शहर के बच्चों का इलाज और गांव के बच्चों के इलाज में फर्क आ जाएगा। अपनी सोसाइटी को, हम जिस सोसाइटी की आप प्रैक्टिस है उस सोसाइटी को एड्रेस करें कि हमारे मसाइल क्या हैं, और बच्चा रोएगा और ले इसको ले चुप कर जाएगा, दे इसको टॉफी, इसको दे, मतलब कोशिश उसकी, और वो मैदा खुद ही उसका ख़राब कर देती है, फिर उठा के डॉक्टर के पास आएगी, मेरा बच्चा जो इसको तो भूख ही नहीं लगती बट टॉफियाँ खाता है जी, समझ आई आपको? ये एड्रेस करनी है चीज़ें, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं और ये प्रैक्टिस यूं और यूं क्विक चलती है। हमारे पास आते हैं ना बच्चे में, अच्छा क्या है, दांत पीसता है, ये करता है ट्रांसफर, हम तो एक एक मिनट में फारिग कर ही जाते हैं, लेकिन इन चीज़ों पे अब किताब कोई गठी आपको इस तरह की मिलेगी नहीं। अब तो बन रही है किताब, लेकिन ऐसे किताबें हैं मौजूद नहीं कि आप क्लिनिकल कैसे फेस करें। और जितने बंदे किताबें लिखने वाले हैं मासवे में, सबकी नहीं, मैक्सिमम किताबें लिखने वाले लोग जो हैं वो प्रैक्टिशनर ही नहीं है। वो किससे कहानियां कहाँ से पढ़ पुढ़ के जनाब उन्होंने छापी होती है, जो आप क्लिनिकली फेस करते हैं वो कुछ भी नहीं मिलता आपको। मासवाए चंद आथर जो हैं बहुत अच्छे आथर्स हैं, लेकिन अक्सर लोगों का वतीरा होता है कि कोई माल वहाँ से उठाया, कोई वहाँ से उठाया, अपने नाम से छापी किताब, उनकी क्लिनिकल प्रैक्टिस नहीं होती। ये वो चीज़ें हैं जो क्लिनिकली आप फेस करते हैं। आप कह रहे मैं बच्चों का इलाज करता हूँ, आप 12 साल तक ये दो लेक्चर सुन लें तो आप बेशुमार बच्चों का इलाज करने की सलाहियत हो जाएगी आपके अंदर। क्या होता है जी, डायरिया होता है, कब्ज़ होती है, टॉन्सल्स होते हैं, नाक बंद होता है, छींकें आती हैं, चेस्ट ख़राब होती है, निमोनिया होता है, भूख नहीं लगती, चाक मिट्टी खाते हैं, पेंसिलें खाते हैं, कागज़ खाते हैं, वो यार ये देखें ना छोटी छोटी चीज़ें हैं, छोटे छोटे हेड हैं हमने बनाए हैं, ये आप अगर सारे करें तो आपका तो क्लिनिक वैसे ही रश लग जाएगी। अब हमारा वर्म आते हैं, पेट के कीड़े आ जाते हैं सेज में, अक्सर कंप्लेन होती है, और पेट के कीड़े एनीमिया पैदा कर देते हैं, बच्चे को चिड़चिड़ा पैदा कर देते हैं, बिल्कुल अब नॉर्मल कर देते हैं पेट के कीड़े, और दो चार दवाइयाँ हमारी ऐसे टिक टिक के लगती हैं, बच्चे को वो ठीक होगा, उसकी सेहत भी अच्छी हो जाएगी, वो नॉर्मल भी हो जाएगा, सारा कुछ हो जाएगा, आपको इसको एड्रेस करना है। उसके बाद एक मैंने लिखा है पाइका, पाइका का मतलब यह है कि अनडाइजेस्टेबल थिंग्स ईट एज ए फूड, वो चीज़ें जो खुराक का हिस्सा नहीं है आप उसको, चूना खाएगा, पेंसिल खाएगा, कागज़ खाएगा, कोयला खाएगा, चाक मिट्टी ये खाएगा, कच्चे चावल खाएगा, ये तो बड़ी औरतें खाती हैं लेकिन बच्चों के भी ना, वो चीज़ें खाएगा जो आप नॉर्मली डाइजेस्टेबल नहीं होती, तो इसको हम कहते हैं पाइका, इस पर गौर करना। अक्सर माएँ आपको कहेंगी ये बहुत कंप्लेन है, वो जी चल ज़रा सा भी इसको खुला छोड़ा जी मिट्टी खाएगा, चाक खाएगा, कागज़ खाएगा, कुछ कर, और ये और किसी सिस्टम में इसका कोई मज़ेदार, वो क्या करेंगे इसको कैल्शियम की गोलियाँ खिलाएंगे, इसको ये खिलाएं, आपके पास मिट्टी खाता था और दवाई है, चाक खाता था और दवाई है, पेंसिल का मतलब कागज़ खाता था और दवाई है, रेत खाता था और दवाई है, तो इस तरह की दवाइयाँ, इवन गंद खाता है तो दवाई भी मौजूद है। देखो अब राइटर वाला बच्चा गंद खाता है, तो बेशुमार ऐसी हमारे पास, हमारा बड़ा मज़े की साइंस है ये कि हर तरह से आप फोकस कर सकते हैं। उसके बाद डेंटेशन पीरियड्स है, जब बच्चे दांत निकाल रहे होते हैं, 6 महीने के बच्चा दांत निकालना शुरू कर देता है, उसके दौरान जो भी कंप्लेन होंगी आपने डेंटेशन को एड्रेस करना है, उसको मोशन भी होंगे, उसको डायरिया होगा, उसको बुखार होगा, वो चिड़चिड़ा होगा, लेकिन आपको ये नहीं कि बुखार के चक्रों में पड़ जाएं, आप उस तरह आपने डेंटेशन पीरियड को एड्रेस करना है।
और ये कंप्लेन साल दो दो साल चलती है, जब टीदिंग पीरियड कंप्लीट नहीं होता ये चलती रहती है। तो आपने उस एरिया की, मैं इसलिए बात करूं कि आपने डेंटेशन पीरियड को भी एड्रेस करना। कोलिक, पेट में दर्द कंप्लेन करती है माँ के मेरे बच्चे को दर्द है। अच्छा, बाद बच्चे होते ही कंप्लेनिंग है, माँ कहती है इसकी हर वक्त कोई ना कोई मसला खड़ा होता है, उसको हम कहते हैं कंप्लेनिंग चाइल्ड। घर तैयारी हो जाती है, उसने कोई रफड़ डालना होता है, कोई मेहमान आ गया उसने कोई फड्डा डाला होता है, हर वक्त कोई ना कोई रू री री वो लगी रहती है उसकी, वो जो है ना माँ के पीछे यूं उसने कपड़ा पीछे पकड़ा, वो पीछे पीछे रहता है उसके। दिस इज द कंप्लेनिंग चाइल्ड। आगे 5 साल तक आती है, अक्सर बच्चे आते हैं कि 12 साल का जी मेरा 10 साल का बच्चा है, वह इतना सारा छोटा सा होगा, छोटे कद की बहुत शिकायत आती है। तो मैं अक्सर कहता हूँ 12 साल का बच्चा है जी, मैं कहा 12 साल तो सिकंदर आजम निकल पड़ा था दुनिया फतेह करने, 12 साल का अकबर बादशाह बन गया था, 12 साल का आपके पड़ोस में शाह ईरान तख्त पे बैठ गया था, 14-15 साल मोहम्मद कासम ट्रैवल करके आ गया था। तो 12 साल का बच्चा हमारा लगता है ये तो अभी स्कूल जाने के काबिल नहीं हुआ। तो ये डॉर्फिशनेस इसको हम कहते हैं, शॉर्ट स्ट्रक्चर, छोटे कद, पन्नी, ये बच्चे रह जाते हैं। और ये होम्योपैथी बड़ा एड्रेस करती है, होम्योपैथी में बच्चे का कद लाजमी बढ़ जाता है। तो ये कंप्लेन आ गई, ठीक है जी। अब आते हैं इसका तदारक कैसे किया जा सकता है। लाएं जी, इंजरी। अब इंजरी में आपके पास सिंपल इंजरी आ गई तो अर्निका बैलेंस फर्नेस है, हाइपेरिकम है, नर्व इंजरी की दवाई है। इवन बच्चे, हमने बेशुमार बच्चे जो इंजरी का शिकार हुए वो फिट्स पड़े, उनको वो एबनॉर्मल हो गए, तो हमने ये अर्निका हाइपेरिकम, अर्निका हाइपेरिकम देखे, वो बच्चे बिल्कुल नॉर्मल हो गए। बस बच्चा जब गिरता है ना तो सर पे उसके चोट लगती है, सीढ़ियों से अक्सर क्रॉल करके आए होते हैं, बेड से अक्सर नीचे गिरता है, सीधा हेड की तरफ जाता है। उसकी कोशिश ये होती है कि मैं इसको अपने आप को सेव करूं, तो वो टांगे पहले नहीं लेके जाएगा, वो सर ही पहले लेके जाएगा। ये मैं आपको बताऊं, बच्चे की ये नेचर है। बच्चा रोड क्रॉस करेगा कभी नहीं रुकेगा, स्पीड मार के निकल जाएगा, उसको डर खौफ नहीं होता। जैसे औरतों के बारे में, औरत रोड क्रॉस करके रोड जाएगी फिर रुकेगी, सेंटर में खड़ी हो जाएगी या पीछे भागेगी। तो ये बिहेवियर होते हैं बच्चों के। बच्चे जो है सांप पकड़ लेगा बच्चा, कीड़ा पकड़ लेता है, बिल्ली को पकड़ेगा, कुत्ते को पकड़ लेगा, मतलब वो नहीं डरता। जब उसको काटेगा अगली दफा फिर कहेगा नहीं ये मरता है, फिर पीछे हटेगा। अक्सर बच्चे सांप पकड़ लेते हैं, कीड़े मकोड़े पकड़ लेते हैं, और बच्चे जो है ना बिल्लियों से कुत्तों से ये खेलने के शौकीन होते हैं। तो यहाँ इनके साथ बच्चा गिरेगा, ज़्यादातर उसकी कंप्लेन होती है छत पे चढ़ा होगा, कहीं चढ़ जाएगा, वहाँ से सीधा ऊपर से नीचे आएगा, सीढ़ियों से आएगा, बेड से आएगा, ये बहुत कंप्लेन होती है। तो फिर हार्निका है, बैलस परनस है, हाइपेरिकम है, सिम्फाइटम, तो कलकेरिया फॉस जो है ये बेसिकली जब फ्रैक्चर आ जाएंगे रूटा तो ये वहाँ यूज़ होगी। हेड इंजरी में हमारे पास हाइपेरिकम बहुत अच्छा करती है, रोस्टक्स बहुत अच्छा करती है, ऐड करें रोस्टक्स इसको, रोस्टक्स बहुत अच्छा करती है। फिर हेड इंजरी की वजह से अगर फिट्स पड़ते हैं तो सेक्यूटा बहुत अच्छा करती है, ये इंजरी के फिट्स हैं। आर्टिमिशिया वेलगैरस बहुत अच्छा करती है, मिली लोटस करती है, ये वो दवाइयाँ कि जो सर की चोट की वजह से कोई एबनॉर्मलिटी आ जाती है। फिर नेट्रम सल्फ है आपकी, फिर आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड है, आरमेट है, ओपियम है, ये सारी इंजरी की दवाइयाँ हैं। तो ये दवाइयाँ आपको जब चोट की आपके जहन में आए तो फिर हमारे पास तो ये एक ऑर्डर बहुत ज़्यादा चलता है, हम तो रोस्टक्स अर्निका हाइपेरिकम, रोस्टक्स अर्निका हाइपेरिकम, ये हम एक एक डोज दे के फिर हाइपेरिकम 30 में जिनमें सर की चोट की वजह से बच्चे नॉर्मल हो जाते हैं, हाथ पाँव काम नहीं कर रहे होते, तो ये इससे ठीक हो जाते हैं। लेकिन हमारे पास अच्छी खासी रेंज है मेडिसन्स की। फ्रैक्चर हो जाता है तो आप
ड्रोसा की डोज दे दें, ऑरोमेट दे दें, रूटा दे दें, सेम्फाइटम दे दें, कलकेरिया फाज दे दें, ये आपको फ्रैक्चर बच्चों के ठीक कर देती है। मोस्टली कॉमन कम चांसेस होते हैं उनके अंदर, लचक बहुत ज़्यादा होती है बोन्स के अंदर, बच्चों की बोन्स में, लेकिन फिर भी फ्रैक्चर चाहेगा, ऐसी जगह से गिरेगा तो फ्रैक्चर हो सकता है। तो फ्रैक्चर को आपको जहन में होना चाहिए, हेड इंजरी की दवाइयाँ आपको जहन में होनी चाहिए और नर्व इंजरी की दवाइयाँ आपके जहन में होनी चाहिए, ठीक है जी। अब्यूज़, बहुत बच्चे बड़े दिलेर होते हैं, उनको कोई आगे से कुछ कहेगा तो आगे से कोशिश करते हैं, मारने की भी कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ बच्चे के जो पेरेंट्स होते हैं वो पेरेंट भी वीक होते हैं जहनी तौर पे, वो भी फेस नहीं कर पाते, ऐसे बच्चों को कासिनोसन दिया करें जो जल्दी अब्यूज़ का शिकार हो जाते हैं, जल्दी इंसल्ट फील करते हैं, तो बाप का हाँ जी मैं इधर पे बेहोश जैसी जी, वो भी जल्दी घबरा जाता सी, समझ आई आपको। तो वहाँ आपको कासिनोसन का इस्तेमाल करना होगा, और फिर आपके पास जो इंसल्टिंग मेडिसन हैं वो जैसे कोलोसेंथ है, कॉस्टिकम है, स्टेफिसगेरिया बहुत ज़्यादा आएगा कि जो जिन पे पेरेंट्स भी मारते हैं, स्कूल पर भी मार पड़ती है, मलेगा जो बच्चा तगड़ा होगा वही उसको मारेगा, तो फिर क्या करेगा वो स्टेफिसगेरिया ही बन जाएगा, मार खाने वाला बच्चा, जो भी थप्पड़ मारेगा चुप, जो भी मारेगा चुप, तो स्टेफिसगेरिया, टीचर बेइज्जती कर देगा, कोई घर का बंदा कोई मल्ले वाला, तो फिर कोलोसेंथ, इग्निशिया डिसअपॉइंटमेंट, फिर गम से आके बीमार हो जाएगा, और दूसरा बच्चा कोई चीज़ उसके पास होगी, उसके पास उसके बाप के पास बड़ी गाड़ी होगी, कोई अचीव ज़्यादा कर, वो खा अच्छा रहोगा, पहन अच्छा रहोगा, तो बहुत बच्चे इग्निशिया में मिलते, बहुत बच्चे इग्निशिया में मिलते, और ये नज़र आपने रखनी है। और फिर हमारे पास ये बच्चे जो है जो डिसअपॉइंट वाले बच्चे, उन पेरेंट्स के बच्चे मिलते हैं कि माँ बाप के अंदर झगड़ा है, फसाद है, तो वो बच्चे सारे इग्निशिया वाले लेकर रहे होते हैं, माँ छोड़ गई, बाप छोड़ गया, बच्चा अकेला, सिंगल पेरेंट्स बच्चे बहुत ज़्यादा इग्निशिया में मिलते हैं। तो बजाय आप अब वो सांस का मसला होगा तो आप बेशक उसको जो दे दें सांस की बीमारियों के, आप एंटमटार दे रहे हैं, आप स्टेनामेड दे रहे हैं, आप काली सल्फ दे रहे हैं, आप टू, वो बच्चा को सांस का मसला ही किसी और वजह से है, बच्चा बेसिकली डिप्रेस है, वो इनहेरिटेड डिप्रेस है, उनकी पेरेंट्स सिंगल पेरेंट्स बच्चा है, और बाद सिंगल पेरेंट्स भी नहीं होते फिर भी उनकी लड़ाइयाँ हो रही होती हैं, फिर दूसरी शादी की, तीसरी शादी की, माँ प्यो, वो एक घर का माहौल बना होता है, बच्चा जो है उससे बहुत ज़्यादा परेशान होता है, तो इग्निशिया बहुत कॉमनली फिर चलती है। ये फोकस करने हैं आपने बच्चे, ये बच्चे आपने फोकस करने हैं, और ये मैं आपको बताऊं कि दुनिया की कोई और साइंस इतना अच्छा ड्रेस ही नहीं कर सकती जितना हम ड्रेस करते हैं, आपने बच्चे की ज़िंदगी बना देनी होती है, आपने बच्चे को बहादुर बना देना होता है, वो क्राइसिस से निकलता जाता है, और ये आए फिर बहुत देरी मोम की तरह बिल्कुल पिघल जाएगा, बिल्कुल रह जाएगा। तो ये वो नर्सरी है जिस नर्सरी को आपने हर चीज़ पे एड्रेस करके ठीक करने की सलाहियत है आपके अंदर, और यकीन माने ये इतना मज़ा आता है ना इन बच्चों को फिर ठीक करने में, आपको नशा चढ़ेगा, आप कहेंगे अच्छा वो चूना खाता था छोड़ दिया, अच्छा मेरा बच्चा पर्स पैसे निकालता है, आप टैलेंटोला देना पर्स से पैसे निकालने छोड़ देगा, कैसी साइंस है। सैकड़ों हज़ारों बच्चे हमने ठीक किए जो बाप के पर्स से चीज़ें छुपा के बाहर गली में बेच आएंगे, कुछ करेंगे, आप उनको दें छोड़ देंगे, झूठ बोलते हैं बच्चे, सल्फर दें झूठ बोलना छोड़ देंगे। ये होम्योपैथी का एक अलग शेड है जो किसी दूसरी साइंस के पास नहीं है। सेशन दें जी, फिर होते हैं साइकोट्रिस्ट के पास सेशन कराएं, बच्चा नहीं सुनता, वो उसके अंदर जो कंपल्शन है बाई नेचर ब्रेन के अंदर वो वही काम करेगा, और कंपल्शन जो ब्रेन की कंपल्शन है दुनिया की और कोई साइंस नहीं ठीक कर सकती जितनी होम्योपैथी की मेडिसिन ठीक करती, ये कंपल्शन होती है अंदर से, मजबूरी है उसकी,
और कंपल्शन को ठीक करना हो आप देंगे अगले दिन बंदा। बेशुमार किस्से कहानियाँ, बेशुमार ऐसे वाक़यात हैं मेरी ज़िंदगी के अंदर में, वो वाक़यात भी अगर लोगों को बताने शुरू कर दूँ कि ये बच्चा ऐसे आया था तो उसको ऐसे ठीक हुआ, वो दिनों में ठीक हो जाते हैं, बिल्कुल कंपल्शन ब्रेन की चोरी करने की ख़त्म हो जाएगी, मिट्टी खाने की ख़त्म हो जाएगी, मारने की, बच्चों को मारते हैं बच्चे, बड़े मिसबिहेव करते हैं। तो ये सारी मज़े की कंप्लेंट्स हैं, अगर आप इनको एड्रेस करें। और आप ये, मैं ये समझता हूँ कि ये आप अगर इतना बड़ा एरिया नहीं संभाल सकते, मतलब ये तो बहुत लंबी फील्ड है ना, आप पैदाश से लेके माँ के पेट से लेके आप 100 साल तक लोगों का इलाज अपनी, यार एरिया अगर आपकी कैपेसिटी इतनी नहीं है, आप उधर नहीं जा सकते, तो थोड़ा एरिया फिक्स कर लें आपके पास वही एरिया। अब देखें ना, उन्होंने डिवाइड कर दिया, कान का अलहदा कर दिया, ना का वो कर दिया, स्किन वाला अलहदा कर दिया, भाई नहीं इतनी कैपेसिटी किसी बंदे की कि पूरी बॉडी को ठीक करने की सलाहियत रखती है। तो एरिया गुर्दे की पथरी निकालने का एरिया रख लें, पित्ते की पथरियों का रख लें, मैं पथरियाँ ही निकालता हूँ जी, मैं बच्चों का इलाज करता हूँ जी, मैं स्किन का इलाज करता हूँ यार, मैं सेक्स का इलाज करता हूँ, मैं इन्फर्टिलिटी का इलाज, भाई नहीं आपकी इतनी कैपेसिटी बनती तो आप थोड़े एरिया में फोकस कर लें, लेकिन करें तो सही ना उसको, तो जितना एरिया आप करते हैं उसको तो समझ के कर लें। हम तो आपको बना पक्का पका पुगू के आपके सामने रख रहे हैं, अब अगर उसको भी आप नहीं खा सकते तो फिर हम क्या कर सकते। ये तो हमारी जो पिछली देखे ना 50 लाख बंदे का एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, कोई किताबी एक्सपीरियंस नहीं है, ये क्लिनिकल प्रैक्टिस का एक्सपीरियंस है, ये सारा क्लिनिकल प्रैक्टिस का। आपको एज वाइज का लेक्चर दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा, अब हमारी कॉपी लोग करेंगे लेकिन पहले किसी को नहीं मिलेगा, समझ नहीं है किसी को कि किस तरह से एज वाइज डिजीज को हम एड्रेस करें। अब इस पे आगे आ जाएगा जी, सेक्सुअल अब्यूज आ जाते हैं, कार्सिनोसन है, एकोनाइट है, अर्निका है, इग्नेशिया है, वही दवाइयां ऊपर नीचे हो रही हैं। ये जो 4-5-6 दवाइयाँ हैं, आप इग्नेशिया को पढ़ें, आप नेट्रोम्योर को पढ़ें, आप एसिड फास को पढ़ें, आप स्टेफिसगेरिया को पढ़ें, आप कोलोसेंथ को पढ़ें, बेशुमार दिमागी मसाइल यहीं पढ़ें। नेक्स्ट, डिप्रेशन, मैं कर गया हूँ डिप्रेशन वैसे, मैं डिप्रेशन को कर गया हूँ। अच्छा फीवर, अच्छा बहुत ज़्यादा अक्सर आपको बच्चे, आपको पता है पाँव नंगे फिरते हैं फर्श पे, वो इनके अक्सर पाँव ठंडे होंगे सर गर्म होंगे, ये बेलाडोना वाले बच्चे आपको बहुत ज़्यादा मिलते हैं। फिर ये शर्ट होगी, एक शर्ट माँ ने पहनाई होगी क्योंकि उसने पहनाई होती है कि घर के अंदर रह रहा हो, जो ही दरवाजे से बाहर निकल जाएगा। फिर आर्सेनिक रस्टॉक्स के बड़े मिलते हैं आपको, मैं ज़्यादा उस लंबे चक्रों में नहीं आमों को डालना चाहिए। अब बेलाडोना जो है बहुत कॉमन यूज़ होती है बच्चों के बुखार में, चेहरा बिल्कुल सुर्ख होगा, पाँव बिल्कुल ठंडे होंगे और अगली स्टेज आ जाएगी कलकेरिया कार की। और हमने क्या किया होता है, हमने बेल और कलकेरिया कार दोनों दे दी होती है, एक एक खिला घंटे बाद वो खिला दें। फिर हमने आर्सेनिक रस टाक, जो बच्चे वेदर चेंजिंग पे आते हैं उनको हमने आर्सेनिक 200 की दे दी, आरटी की 200 की एक डोज दे दी, ठीक हो जाते हैं। कुछ मौसम की तब्दीलियों की वजह से भी, जैसे ये मौसम हमारा ये जो अब चल रहा है, दिन गर्म होता है रात ठंडी होती है, डलका हमारा चल रहा होता है रस्टाक चलता है। फिर सर्दियों में ये बच्चों की बहुत कम कंप्लेन है, बड़ों में आती है जैसे यूपीटोरियम पर। अच्छा फिर माँ कहती है इसको, ये बार बार इसको बुखार हो जाता है, आप एक डोज ट्यूबरक्लोनियम की दें, एक बेसिलिनियम की दें, बार बार बुखार नहीं होगा। फिर इन्फेक्शन गले गुलों के हो जाते हैं, तो काली मिर्च फेरम पा, अगर ये नहीं काम करती 2-3 दवाइयाँ जो मैंने आपको बताई हैं, आपका मैक्सिमम बुखार बच्चों का बेला और कलकीरिया कार उतारेगी। आपके पास सेकंड चाहे आर्सेनिक रस्टाक से बेशुमार बुखार उतारेगी, बेशुमार बुखार उतारेगी।
और बार बार होता है, एक ट्यूबर की डोज दे दें, एक बेसिलिनियम की डोज दे दें, बुखार आपका सेटल हो जाएगा। बहुत कम बच्चे आएंगे जो टाइफाइड वाले आएंगे। जब टाइफाइड आएंगे तो एक टाइफाइडिनम की लगा दें, बेप्टेशिया लगा दें, लेकिन बच्चों में टाइफाइड कम आता है, आता है लेकिन कम आता है। जनरल बुखार जो है, मौसमी बुखार, उसमें चार दवाइयों पे अगर आपके पास है ना चार दवाइयाँ क्लिनिक में, तो आप बच्चों का बुखार उतार लेते हैं। नहीं, मलेरिया आएगा, मलेरिया भी बच्चों में कम आता है, मलेरिया आएगा तो फिर मलेरिया आपकी एक डोज दे दें, एक ट्यूबर की दें, मलेरिया आप दें, चैनम सल्फ दे दें, मलेरिया का बुखार उतर जाएगा। टाइफाइड का बुखार आ गया तो टाइफाइडिनम, ट्यूबर टाइफाइडिनम दें, बिप्टेशिया दें, वो बुखार तीनों दवाइयों से उतर जाएगा। आप बुखार आपको आ गया ना आपके पास, फिर आपका टॉन्सिल्स का बुखार आएगा, ट्यूबर बेल ब्रेटा का आप दें, टॉन्सिल का बुखार उतरेगा। पस पड़ी है तो ट्यूबर सिलेशिया ब्रेटा का आप दे दें, वो उतार देगा। तो ये चार पांच ग्रुप हैं बुखार के उतारने के। आपके पास जिस किस्म का भी बुखार आता है, आप उसको उतारने की सलाहियत रखते हैं। अब काली में और 200 में, ये फेरमास 200 में आपको कोई, बाकी आपकी ये रूटीन की दवाइयाँ, आप एक डोज काली मेयर की दें, एक फेरमास की दें, वो 15 मिनट में बुखार उतार देगा। आप बेलाडोना कलकीरिया का आपका बच्चा है, आप दें, 15 मिनट में बुखार उसका उतरा होगा, शाम तक खेल रहा होगा। आप उसको सडनली टेम्परेचर वेदर की बाहर ले गया, चेस्ट खराब, आर्सेनिक डोज डाल दें, उसका बुखार उतर जाएगा। कोई लंबी साइंस तो है ही नहीं, और ये टोटली क्लिनिकल प्रैक्टिस है। आप बुखार का चैप्टर खोल के आप कंफ्यूज आ जाएंगे, उसमें 100 दवाई लिखी हुई है। उसमें वो सिर्फ आपको 0.001% में जाके जरूरत पड़ेगी उस स्टडी की, ये मैं आपको बता दूं, ये मैं आपको क्लिनिकल एक्सपीरियंस बताता हूं। पढ़े तो जितना मर्जी है पढ़े, आपको कोई रोकता तो नहीं है ना, जितना मर्जी है पढ़े, कोई नहीं रोकता ना आपको। मास भाई मुझे रोका था मौलवी साहब ने मुझे, मैं जब 4-5 साल का था तो मुझे माँ ने भेजा कि जाओ मसीते, तो एक दिन गया, दो दिन गया, चाहे वो सबक देता था, मैंने जितना उसने सबक दिया मैं अगले दिन उससे ज़्यादा याद करके चला गया। तो जहाँ तक उसने बताया था मैंने वहाँ तक पढ़ा, तो फिर आगे भी पढ़ना शुरू कर दिया। तो उसने मारा मेरे सर पे डंडा, उसके जितना पढ़ाया है उतना पढ़ा करो, ज़्यादा ना पढ़ा करो। मैं अगले दिन मसीत ही नहीं गया, वहाँ मेरी बड़ी कोशिश की कि मैं इसको मसीते भेजूँ। मैंने कहा जी ये दुनिया का वाज मौलवी है जो पढ़ने पर मारता है, तो मैं नहीं जाता। तो ऐसे बहुत कम लोग हैं जो पढ़ने पर मारते हैं, तो लिहाजा आपको तो कोई नहीं रोकता ना कि जितना मर्जी है पढ़ें, लेकिन जितना बताया इतना तो पढ़ें ना, इतना तो ज़रूर पढ़ें। अब इस स्टेज में डायरिया बहुत आता, और डायरिया हमेशा बैक्टीरियल होगा इनको, या डेंटेशन पीरियड का डायरिया होता है या बैक्टीरियल होता है, या माँ बाहर जाती है जो गंद बला खा आती है, पकोड़े समोसे कबाब कुछ खाएगी, वो फीडिंग कर रही होती है, उस बच्चे को भी डायरिया हो जाता है। तो पहली हमारी कोशिश होती है कि हम इसको नक्स 30 या 200 की खुराक दे दें। और चूंकि ये बैक्टीरियल बहुत कॉमन पाया जाता है बच्चों में, क्योंकि बच्चे जो है ना उनको ज़ाहिर है वो किसी चीज़ का तो ख्याल ही नहीं करते, ना हाथ साफ किए ना कुछ किए, तो बैक्टीरिया इनको बहुत कैच करते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो अच्छी दवाई काम करती है, आप बेसिलिनियम 1 mg की एक डोज दें, बैक्टीरियल इन्फेक्शन का बुखार और डायरिया फौरन रोक देगी बेसिल, और इवन यहाँ नहीं रोकेगी बड़ों को भी रोक देगी। तो अमूमन क्या करें, नक्स की एक डोज दे दें। आप इतनी कहानियाँ तो ज़ाहिर सच्ची बात है बहुत डिटेल अगर आपको चेक करनी चाहिए आपके पास, क्योंकि हमारे पास तो हमने एक रूटीन हमारी बनी होती है, एक डोज नक्स की लिखी, एक बेसिलियम लिखी, एक एलोज लिखती, ये तीन दवाइयों से मोस्ट कॉमनली आपका डायरिया ठीक हो जाता है। फिर डेंटेशन पीरियड का डायरिया आ गया तो आप उसको पोडोफाइलम देंगे, अक्सर पोडोफाइलम 30 में आप देंगे डेंटेशन पीरियड के डायरिया, वैसे भी डायरिया बहुत अच्छा रोकती है पोडोफाइलम। फिर आपकी क्रोटन टेक, आप एलो क्रोटन टेक को अल्टरनेट करवा सकते हैं, क्रोटन टेक बहुत अच्छा रोकती है, वो बहुत गड़गड़ करने वाला पिचकारी की तरह क्रोटन टेक का, और हम 30 में 1 mg 200 में आप अल्टरनेट कराएंगे, जो शाम तक डायरिया रुका होता है।
फिर वो माँ आपको कहती है कि जी बच्चा जो फीड कीता है आगे उसको मोशन शुरू हो जाते हैं, आप उसको फेरामेट दें, उसको चाइना दें, फौरन ठीक हो जाएगा। अब डायरिया की दवाइयाँ तो बहुत हैं, मतलब मैं आपको ये कॉमन प्रैक्टिस है, हमारे पास किसी ज़्यादा किसी दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप नक्स दें, बेसलिनम दें, एलोज दें, रुक जाएगा, बहुत ज़्यादा क्रोटनटिक पे या पोडोफाइल पे जाना पड़ता है। अब वो कहता है, माँ कहती है, अब और अगर डिटेल में कोई केस फंस जाता है आपका तो फिर डिटेल में चले जाते हैं। अब डिटेल में क्या चलेंगे जी, एक स्टूल के 6 रंग होंगे, 4 रंग होंगे, 5 रंग होंगे, तो ये पल्सटीला का डायरिया आएगा। स्टूल किया है उसने, थोड़ी देर बाद कलर चेंज कर जाएगा, वो कहती है अभी स्टूल किया बाद में कलर चेंज कर गया, तो अर्जेंटम नेट्रिकम का सबस ग्रीन डायरिया आएगा, ग्रीन कलर का डायरिया आएगा तो नेट्रम सल्फ का आएगा। फिर डायरिया के साथ वोमिटिंग भी है तो एलेट्रियम का डायरिया आएगा, एलेट्रियम में मोशन भी होंगे साथ, ये भी होगा। स्पूटरिंग का लफ्स बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, डेंटेशन पीरियड्स में अगर वो डायरिया आता है तो कलकेरिया फास्ट बहुत अच्छा रोकेगी। तो आप क्या करें कि आपको अगर बहुत ज़्यादा इस पर प्रॉब्लम आता है तो ये नक्स बेसिलिनम तो रखें ही रखें, ये मेरी बात याद रखें, ये समझो कि आपकी बेस को सेट कर देगी। बाकी आप एलोग दे सकते हैं, क्रोटोनटिक दे सकते हैं, और फिर बहुत ज़्यादा बच्चे चिड़चिड़े होते हैं और दो दवाइयाँ वहाँ बहुत काम करती हैं, डायरिया है, चिड़चिड़े हैं, डेंटेशन पीरियड्स है, आप कैमोमिल दें, रोक देगी। फिर बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव स्मेल, सोर स्मेल के साथ आता है, आप रियूम दें फौरन रोक देगी। रियूम ये तो 5-7 दवाइयाँ हैं डायरिया की जो मेरे टिप्स पे पड़ी हैं, ये टिप्स पे पड़ी हैं ना, कोई किताब तो नहीं खोली हुई हमने, रोज़ की प्रैक्टिस है। नक्स बेसिलिनम की तो रूटीन बना के रखे ना, नक्स बेसिलिनम की रूटीन बना के रखें, साथ एलोस 200 की डोज लगा लें, उससे फारग हो जाएगा काम। और प्रैक्टिस के बड़ी पेशेंट को अटैच रखें, ये जो एक्यूट पेशेंट होते हैं ना, ये डायरिया, ये इनको आपने फीवर, इनको आपने अपने साथ लगाई रखना है। आपने ये 3 पुड़ियाँ बना के देनी है, SL दे दें, एलोक्रोटेंटिक साथ लादा बांध के दे दें, पोडोफाइलम ला दे, भाई फर्क ना पड़ा तो ले लें, नहीं तो परसों मुझे दिखा देना, ताकि वो भागती रहे आपके पास, आती रहे, दो दवाइयाँ तीसरी तो काम कर जाएगी ना, आपको सिलेक्शन में आसानी हो जाएगी। उसको डिस्टेंस पे ना रखें, लालच में आके महीने की दवाई ना बना दें डायरिया वाले को। वो होता है एलोमीना, एलोमीना का स्टूल जो होता है लेई की तरह होता है, जैसे लेई होती है ना, जैसे इस पर कोई लेसदार स्टूल होता है, और वो स्टूल हालांकि कॉन्स्टिपेटेड नहीं होता, लेकिन वो लेई एलोमीना, एलोमीना नहीं, आप उस पर फिर बेसिलिनम दे के दें, जब आप बेसिलिनम देंगे ना तो वो उसको करे कर जाए। एक दिन इसीलिए फ़र्क पड़ा ना कि उसके अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, इसीलिए मैंने कहा कि नक्स बेसिलिनम पक्की रखें, बेस को ना छोड़ें, फिर आगे दवाई आप ऐड कर सकते हैं, आप क्रोटनटिक ऐड कर सकते हैं, आप एलोमीना ऐड कर सकते हैं, आप जो है एलेट्रियम ऐड कर सकते हैं, आप कलकेरिया फास्ट ऐड कर सकते हैं, रियूम कर सकते हैं, अर्जेंटम कर सकते हैं, नेट्रम सल्फ करते हैं, फास्फोरस नलके की तरह जो खुल जाता है, वो कहते हैं नलके की तरह मोशन करता है, जैसे नलका खुल गया है, तो फास्फोरस की ये बड़ी खास अलामत है, तो फास्फोरस जा सकती है। तो डायरिया नहीं बच सकता होम्योपैथिक डॉक्टर से अगर वो 5-7 दवाइयों पर ग्रिप रखता है, और यहाँ डेसेंट्री आ जाती है, ब्लड आना शुरू हो जाता है, तो फिर दवाइयाँ चेंज हो जाएंगी, या थोड़ा सा ऐड कर दे डेसेंट्री का, फिर अब आपको बेसिलिनियम देंगे, आपके पास एक दवाई और आई है पोटेंटाइज होकर डेसेंट्री को, डेसेंट्री को वो इसकी एक डोज दे दें, फिर आपके पास जब डेसेंट्री आ जाएगी, ब्लड ही मोशन आना शुरू हो जाएगा, तो मर्क साल है, मर्क कौर है। मर्क साल है, मर्क कौर है, डेसेंट्री को है।
सफ़ेद पखाना आता है डिजिटेलस में, सफ़ेद पखाना आता है मोस्टली कामली जॉन्डस में, जरकान हो जाएगा चिरिडोनियम। तो ये ध्यान में रखिए कि बच्चे को जब जरकान होगा तो पखाना उसका सफ़ेद हो जाएगा। हाँ, मिट्टी के रंग का भी होगा, वाइट भी हो जाता है, तो वो जॉन्डस की अलामत। फेंसिव बहुत ज़्यादा, फेंसिव जो होता है जैसे रियूम का फेंसिव होता है, कल्केरिया कार्प का फेंसिव होता है, कालीफास फेंसिव होगा, जितने भी डिस्चार्जेस जो आते हैं बदबूदार होंगे वो कालीफास के होंगे, वो पायरोजिनम के होंगे, वो सराइनम के होंगे, ऑफेंसिव अनबियरेबल ऑफेंसिव। जैसे पेशाब ऑफेंसिव बहुत ज़्यादा होता है, अनबियरेबल हो जाता है, जैसे एसिड नाइट्रिक का होता है, एसिड बेंस का होता है। अब वो कहते हैं खाना खाने के फौरन बाद बच्चा मेरा स्टूल पास कर देता है, ये एलोज भी है, ये पोलो भी है, चाइना बहुत कॉमन। और फिर वो कहते हैं अनडाइजेस्टेबल, जो ही खाता है वही निकाल देता है, चाइना जैसे खाता है वैसे ही निकाल देता है, चाइना। थेरमेट बच्चों के मोशन उल्टियों में बड़ी कमाल की दवाई, ये मिल्क टॉलरेंस भी पैदा करती है और ये बहुत ज़्यादा मोशन और डायरिया को रोकता है, खाने के बाद फौरन डायरिया हो जाता है। थेरमेट बहुत कॉमन चलती है मेरे पास उल्टी में, हालांकि थोजा का बड़ा जिक्र किया है तो हमने तो थोजा देनी छोड़ दी है, दूध पीने के बाद उल्टी, दूध पीने के बाद मोशन, थेरमेट। और वो बेसिलिनम नक्स वो साथ साथ रखें आप उसको, वो क्या करेगी बच्चे की आंतों के अंदर एक एनर्जी प्रोवाइड कर देगी। और जो माँ ने मर्च मसाले ये वो खाया होता है उसको नक्स हड्डी डोर करती है, अन्य टाइप ऑफ द बैक्टीरिया बैसिलियम उसको बहुत ज़्यादा एड्रेस करेगी। आप देखें आपके यूँ टिक टिक के यूँ, जैसे एलोपैथिक लिखता है ना इंटॉक्स इंटॉक्स, इस तरह शाम तक ठेट होता है बच्चा। हमने इसको बड़ा आसान किया हुआ है, बहुत सिंप्लीफाई किया हुआ मैंने, और ये 80-90% बच्चों को लगेगा। फिर अगर कोई केस फंस जाता है थोड़ी सी स्टडी कर लें, अगर कोई फंसता है तो नहीं फंसते, ये 5-6 दवाइयाँ, 4 पहली 3 दवाइयों में, तो पहली 3 में नहीं फंसता, नेक्स्ट बेसिलिन में लोज में ही नहीं फंसते, 70-80% यही निकल आते हैं, फिर पोडोफाइलम ऐड कर दें। कल्केरिया फॉर डेंटेशन पीरियड में बहुत अच्छा काम करती है, क्रोटन टेक करती है। नेक्स्ट, आपके यकीन में आप डायरिया सिर्फ कंट्रोल करेंगे ना, बच्चों की लाइनें लगी होंगी आपके पास, इस एरिया में रहे ना आप, क्यों इतनी 4-5 दवाइयां तो मैं बता, 3 दवाइयों पे ग्रिप रखें, 4 चौथी ऐड कर लें, पहली 3 पक्की रखें, पहली 3 पक्की रखें, बीच में फिर वो कहता है स्पूटरिंग होती है, पिट पिट की आवाज आती है, तो आप कल्केरिया फॉर लगते हैं, क्रोटन टिक रख दें, कलर चेंज करता है अर्जेंटम है, मतलब आपके पास बड़ी वो। लेकिन ये जो पहली 3 दवाइयां ना आपके मैक्सिमम मोशन को ठीक कर, मैक्सिमम मोशन को ठीक। अब अगली कंप्लेंट इसके बिल्कुल उलट आ जाएगी, बच्चा जी जद्दू का पैदा होया ना जी डॉक्टर साहब, इसकी कब्ज नहीं ठीक होती, कब्ज नहीं ठीक होगी। अब कब्ज में हमारे पास नक्सोमिका है, और जो बच्चे डीट किस्म की जिनकी कब्ज होती है, डीट सख्त क्रॉनिक कार्सिनोसम 200 की एक डोज दे दें, तोड़ देगी कब्ज, पुरानी से पुरानी कब्ज तोड़ देती है, फिर आपकी ओपियम तोड़ देती है, फिर आपकी हाइड्रोस्टिस है, ब्रायोनिया बच्चों में बड़ी यूज होती है, एलोमिना बच्चों में कब्ज में बड़ी यूज होती है,
और जो दूध व पीने वाले बच्चे होते हैं इनमें एक और दवाई बड़ा अच्छा काम करती है और हमारे पास बहुत कॉमन यूज होती है, वो है लेक डेफ्लोरेटम। वो 30 में दे दें, 200 में एक डोज है, कब्ज़ तोड़ देगी। जो कब्ज़ कोई दवाई भी नहीं तोड़ती वो एस्चिस रूब्रम तोड़ देगी। आप लगा लेना बार बोर, मैं डायरिया और कब्ज़ का इलाज करता हूँ, 10 दवाइयाँ लेके बैठ जाएं ना, अगर मरीज ठीक होना 90-80% आप मुझे आके पकड़ लेना, लेकिन ये 10 तो समझ लें आप। यार बोर्ड लगा लें कि मैं कागज़ चाक मिट्टी खाने वाले बच्चों का इलाज करता हूँ, 4 तो 5 दवाइयाँ हैं सारी, कितनी सारी दवाइयाँ। आप बोर्ड लगा लें, मैं तो सिर्फ बच्चों के जो बेड बैठे हैं पेशाब वालों को, अब कितने बच्चे हैं, हजारों सैकड़ों बच्चे हैं जो रात बिस्तर में पेशाब करते हैं। वो यार ये हमारे पास जो 300-400 बंदे की रज लगी होती है, ये इसी तरह से टिक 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 दे रहे होते हैं। कोई मैं पीछे बोर्ड पे तो कम ही देख रहा हूँ ना, मैं आपको इसी तरह ही बोल रहा हूँ ना, ये फर्ज की हुई है, हमने टिप्स पे रखी हुई है सारी, टिप्स पे रखी होती हैं, क्योंकि रोज प्रैक्टिस है। जब पढ़ते हैं फिर प्रैक्टिस, पढ़ते हैं प्रैक्टिस, दवाई आपको बिल्कुल हिफज हो जाती है, जो ही मजा आएगा जो ही फिर टिक टिक की दवाइयाँ सामने आनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि ये रोज की प्रैक्टिस है। लिख के रख लें यार साइड पे पेपर पे, महीना रखेंगे, 2 महीने रखेंगे, 4 महीने वो पर्चा गायब हो जाएगा, आपको जुबानी हिफज हो जाएंगी। मैं तो जब मैं शुरू की प्रैक्टिस, तो मैं तो रेपिटी, सच्ची बात है, मुझे पढ़नी नहीं आती थी, मैं तो क्या करता था, मैं डिस्पेंसरी में जाके खड़ा हो जाता था, दवाइयों को पढ़नी शुरू कर देता था, अल्फ़ाबेट ये तो वहाँ से खड़े खड़े दवाई मिल जाती थी, पढ़ी होती थी ना, याद नहीं होती थी। तो ये कब पक्का होगा, आप सुनेंगे, आप पढ़ेंगे, आप इस्तेमाल करेंगे, तो फिर आप पक्की हो जाएंगे। अल्फाबेट ये तो वहाँ से खड़े खड़े दवाई मिल जाती थी, पढ़ी होती थी ना, याद नहीं होती थी। तो ये कब पक्का होगा, आप सुनेंगे, आप पढ़ेंगे, आप इस्तेमाल करेंगे, तो फिर आप पक्की हो जाएंगे। क्या हो गया? तो कॉन्स्टिपेशन, एक डोज नक्स की तो सब कोई दें, बच्चे हैं 30 दे दें, 200 दे दें, थोड़ा अगर बड़ा है 12-13 साल का, 10-11 साल का, तो 1 mg दे दें, नीचे 200 में दें। फिर अगर पुराना है तो कार्सिनोसन की एक डोज दे दें। फिर आप मोस्ट बच्चों में लेग डेफ लगती है, एलोमिना ब्रायोनिया अल्टरनेट करके भी दे सकते हैं, और बहुत डीट 15-15 दिन की कब्ज़ जो है ना एस्टीएस रूब्रम तोड़ती है, बड़ों में भी तोड़ती है, बड़ों में भी तोड़ती है। शायद बच्चे खाते नहीं, उनको चिलीडोनियम दें, उनको बेसिलिनियम दें, उनकी ईटिंग हैबिट बढ़ेगी तो कब्ज़ वैसे ठीक हो जाएगी। ये अक्सर उनको होती है जो खाते भी नहीं है सही, तो उनको चिलीडोनियम 30-200 की एक रोज़ दे दिया करें, उसकी भूख बढ़ेगी, खाएगा ज़्यादा तो कॉन्स्टिपेशन दूर हो जाएगी। टॉन्सिलाइटिस, ठीक है जी, कोई मामले को समझ आ रहे हैं? हैं, हाँ जी। एज वाइज डिजीज का कंसेप्ट जो है ना वो बड़ा मज़े का है, और ये कंसेप्ट सिर्फ मेरा ही है, ये किसी का भी नहीं है। आप वो कहेंगे बैठ के लामते हैं, लो 2 दिन लामते लेंगे, तीसरे दिन कहेंगे कल फिर आ जाइए, अभी समझ नहीं आ रहा। यार हमने तो 1 मिनट में फैसला करना है, हम मिनट से ज़्यादा मरीज को नहीं देते, 1 मिनट बस। उसकी वजह यह कि आपका आपका थेरापीटिक्स अच्छा होना चाहिए, आपकी केस टेकिंग अच्छी होनी चाहिए, आपको समझ होनी चाहिए। बच्चा आपके पास साल का है, आपने
70 साल वाले बंदे की अलामतें उसकी लेनी शुरू कर दी हैं, तो समझ कहाँ आएगी आपको? दो दिन नहीं आएगी आपको, तो सारी जिंदगी समझ नहीं आएगी कि आएगी नहीं आएगी। वो बच्चा आपके पास कॉन्स्टिपेशन का लेके आया है, वो डायरिया लेके आया, आप उसको 70 साल वाली अलामतें पूछ रहे हैं उससे। आपके पास एक बच्ची आती है 12 साल से 18 साल के दरमियान आती है, उसकी कंप्लेन में अगर जब हम आएंगे तो मैं बताऊंगा दो से तीन तो सारी उसकी कंप्लेन है। आप 80 साल वाली औरत की कंप्लेन उससे पूछने शुरू कर देते हैं, टाइम तो लगेगा, समझ आपको नहीं आएगी, दवाई आपके हाथ में नहीं चढ़ेगी। बेशक ले लें, लंबी हिस्ट्री लेते रहे, आपको कौन रोकता है? जिसको नहीं समझ आएगी वो ज़्यादा टाइम लगाएगा। मैं अक्सर कहता हूँ ना, चाचे मामे ताए फूफी नानी खाला मल्लेदार, उसको देखने में को ये फलाने का पुत्र है, ये फलाना है मेरा चाचा है, ये सलमान है, ये बशीरा है, ये फलाना है, कितनी देर लगती है? कुछ टाइम नहीं लगता भाई। इसी तरह आपका कब्ज वाले को पहचानने में डायरिया टॉन्सल्स कितनी देर, आपके अगर टिस्ट पे चीज़ें हैं तो कितनी देर लगती है भाई? कौन सी सदियां चाहिए इसको समझने के लिए? मुझे केस टेकिंग कर रहे हैं जी, ये कौन सा तरीका है? एक मिनट लगाता है, दवाई लेके बाहर भेज देता है वो भाई। आपका चाचे का पुत्र नाम उसका असलम है, उसको 10 गवाहों की जरूरत कौन सी है? की जरूरत है? ये अरशद है, ये सलीम है, ये फलाना है, वो यार उसके लिए 50 गवाहों की कौन सी जरूरत है आपको? इसका मतलब है आप मेंटली खुद रिटार्टेड हैं, आपको समझ ही नहीं है। जो चाचे के पुत्र को नहीं पहचान सकता, जो कब्ज को नहीं पहचान सकता, जो डेंटेशन डायरिया को नहीं पहचान सकता, जो इन छोटी छोटी चीजों को नहीं पहचान सकता, वो उसकी अपनी अक्ल समझ काम नहीं करती ना। उसको कोई मुर्शिद मिला हो, कोई उस्ताद मिला हो, कोई गाइड करने वाला मिला हो तो उसको समझ आ जाए। मुझसे ये कोई भी नहीं सवाल करता कि यार ये आप कितना जल्दी क्यों जाते हैं, बस ये नहीं, यहाँ से जा ही नहीं सकता, ऐसे दरिया जा ही नहीं सकता। वो दरिया और समंदर, नदी नाले में चश्मे में फर्क नहीं होता, उसको गांव की जरूरत होती है, नहीं जरूरत होती, वो तो मिनटों में पहचाना जाता। आपकी यही तो एक्सपर्टी है, यही एक्सपर्टी है। अब बेशुमार दुनिया में लोग हैं, नाखून देख के दवाई लिख देते हैं, आंखें देख के दवाई लिख देते हैं, स्किन देख के दवाई लिख देते हैं। अभी नहीं, वो लड़का आया था यूं चारा, मैंने कहा मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है, हालांकि मैंने उसको देखा ही नहीं, एक ही नज़र देखा, मैंने कहा मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है, फाइल बाद में इन्होंने देखी है। उसकी चाल यूं थी, मैंने कहा मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है। हमारे पास आता है किडनी फेलियर, पफी होगा, हमने कहते हैं ये तो नेफ्रोटिक सिंड्रोम है, रीनल फेलियर है, गर्दनें सूखी हुई आती हैं, चेहरे यूं होते हैं, हम कहते हैं ये पेट फूला हुआ होता है, हम कहते हैं इसको हेपेटाइटिस है, हेपेटाइटिस है। तो बहुत सारी फीचर्स हैं, बड़ी मज़े की साइंस है। आप यूं भी सिलेक्ट कर सकते हैं, आप कॉन्स्टिट्यूशनली भी सिलेक्ट कर सकते हैं, आप बॉडी पोस्चर पे दवाइयां सिलेक्ट कर सकते हैं। आप रिजिड ना हो, आप अपने दिमागों को खोल के रखें, खोल के रखें। हम तो एक नज़र में देखते हैं सारी चीज़ें। आप ये इसका मकसद ये ना कि आपके पास बच्चा आएगा यार, आप उसको उस एज में फोकस करें। आपके पास जब 12 साल से 18 साल आएगा, आप उस एज में फोकस करें, क्या होगा? लिकोरिया, एमिनोरिया, डिसमिनोरिया, चेहरे पे दाने आएंगे, चार तो बीमारियां औरतों की आती हैं, बच्चियों की। लड़का आएगा क्या होगा? नाइट एमिशन होगी, सीमेन एमिशन होगी, मास्टरबेशन होगी, त्रै तो चार तो बीमारियां हैं उसकी। आप उसे 80 साल वाली कहानी शुरू कर देंगे, क्यों कर देंगे? ये इसका मकसद ये है कि आप एज पे फोकस करें, एज की डिजीजेस पे फोकस करें। चेस्ट इन्फेक्शन बहुत कॉमन है, और ये चेस्ट इन्फेक्शन एक सवाल जरूर उससे पूछें,
माँ से या बाप से कि ये चेस्ट इन्फेक्शन है, ये कितना टाइम कब है, क्या इसके वालद को भी था? तो वालद को भी था तो कार्सिनोसन आपको लगानी पड़ेगी, उसको है तो आपको ट्यूबर या बेसलीनियम में लगानी पड़ेगी। साइकोटिक मजाज है, फैमिली है तो आप मेडोरिनम ऐड करें। आप अगर यूं लिखना चाहते हैं, आप ब्लाइंड लिखना चाहते हैं, आप सेफली लिखना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि कोई कॉम्प्लिकेशन ना हो, तो आप एक कार्सिनोसन की 200 की दो, एक बेसिलिनम की दें, एक मेडोरिनम की दें। आपकी बेस हर किस्म के इन्फेक्शन की, वो चाहे वो चेस्ट का इन्फेक्शन है, चाहे वो नेजल है, चाहे वो एलर्जी है, यहाँ सेट हो जाएगी। आपको अगली दवाई नहीं भी आती तो आप 70-80% यहाँ ही ठीक कर लेंगे मरीज इन्फेक्शन के। अब छोड़े, लंबी डिटेल में जाने की जरूरत ही नहीं है। फिर खड़खड़ करता है तो स्टेनामेट जितना अच्छा इंटरक्रण करती है और चेस्ट को ताकत देती है स्टेनामेट, आप एक डोज स्टेनामेट की दे दें, रेटलिंग है एंटम टाल दें, एंटम टाल नहीं करती तो काली सल्फ दे दें, काली सल्फ नहीं करती तो सनेगा दे दें, सनेगा नहीं करती तो कास्टिकम सिपिया दे दें। लेकिन आपको ज़्यादातर बच्चे एंटम टाट के मिलेंगे, आपको ज्यादातर बच्चे स्टेनम एंटम टाट, बेस आपने सेट की होती है। इनहेरिट है तो कार्सिनोसन है, टीबी हिस्ट्री है तो ट्यूबरक्लोसिस है, बार बार इन्फेक्शन होता है तो ट्यूबर है। ये इन्फेक्शन के चार बड़े चीज़ें हैं जो इन्फेक्शन को जड़ से उठा के बाहर फेंकते हैं। ट्यूबरक्लोसिस है, मेडोरिनम है, सोराइनम है, इन्फ्लुएंजम है। उसके बाद जो दवाइयाँ आपकी 5% काम करेंगी, फर्ज करें स्टेनामेंट एंटम 5% करेगी, 10%, जब आप उसको ट्यूबर लगा देंगे ना तो रेट यूं ऊपर चला जाएगा, क्यूरेटिव रेट बढ़ जाएगा। आप बेसिलिनम लगाएं, क्यूरेटिव रेट बढ़ जाएगा। फिर बहुत ज़्यादा ट्यूबरक्लोसिस हिस्ट्री पे जो इन्फेक्शन आते हैं वहाँ फास्फोरस और आर्सेनिक का डाइट बहुत अच्छा फिर काम करेगी, चाहे वो कैंसर भी है लंग्स का तो वो ठीक कर देगी। फिर आप और एडवांस जाना चाहते हैं, आप कल्चर करवा लें, कल्चर में देख लें, स्टेप्टोकोकस आया, स्टेप्टोकोकस आया, स्टेफलोकोकस आया, क्लेमेडिया आया, सुडोमोनास आया, एंट्राकोकस आया, न्यूमोकोकस आया, कौन सा बैक्टीरिया, कल्चर लेते हैं स्पूटम का, कल्चर करवा लें, जो फंसे फुसे केस हैं वो यूं निकल जाएंगे। आपके पास सारे ये नसोर पोटेंटाइज होके आए, आपको एंट्राकोकस भी आपके पास है, आपको न्यूमोकोकस भी है, आपको पास सुडोमोनास भी है, आपके पास क्लेमेडिया है, स्टेप्टोकोक्सीन भी है, स्टेप्लोकोकस भी है, आपके पास मार्बिलिनम भी है। तो वो एक एक डोज लगाएंगे तो यूं आपकी स्पीड अप हो जाएगा केस। चेस्ट इन्फेक्शन जितना अच्छा होम्योपैथी डील करती है, दुनिया की कोई साइंस नहीं डील करती। अक्सर हमारे पास लोग आते हैं जी, उस सर जी ये बैक्टीरिया तो जाता ही नहीं है, सुडोमोनास तो जाता ही नहीं है, क्लेमेडिया जाता नहीं है, इकुलाई जाता नहीं है, एंट्राकोकस जाता नहीं है, रेजिस्टेंस हो गया एंटीबायोटिक। एक एक डोज क्लियर करती जाती है केसेस को। बात समझ की है। मसला पता है होम्योपैथी के साथ पिछले इतने जमाने से हुआ क्या है इसके साथ? ये जालमों ने इसके साथ ये जुल्म किया कि मेरी अगर दुकान चल पड़ी ना तो मैंने कोशिश की कि मैं ये किसी को ना बताऊं। काम किया कैंट ने किया, काम किया उसने हेरिंग ने किया, फ्रिंगटन ने किया, एलन ने किया, नैश ने किया, बोनिंग एसन ने काम, बेचारे वो लोग कर गए, आगों ने आके उसको गला ही दबा के रख दिया। यार बैक्टीरिया पे सबसे ज्यादा अगर इस असरे आज़र में किसी ने बात की होगी तो हमने की है। हमने लोगों को बेसिक समझाने की कोशिश की, जेनेटिक पे बात की तो हमने की है। वो डॉक्टर अली का तो क्लिनिक नहीं बंद हुआ, लोग दरवाजे तोड़ते हैं,
खुदा का कानून है कि खुदा आपको इतना ज्यादा पसंद करेगा जब आप अपने जैसे बंदे दुनिया में तैयार कर देंगे। अपने जैसे बंदे अगर दुनिया में तैयार कर देंगे तो आप खुदा के करीब चले गए। हमें वो तरीके नहीं याद। हमें हम कहते हैं पता ना चल जाए, पता ना चल जाए, पता लग गया तो मेरा काम खराब हो जाएगा। वो यार अनिमन अगर आपको ना बताता तो आप होम्योपैथ डॉक्टर होते, मैट्रिक पास हैं आप होम्योपैथ डॉक्टर होते, आपकी इज्जत होती, आपकी शोहरत होती। वो उस बंदे ने बताया ना आपको, आप अरबों रुपए कमा के छोड़ जाएंगे, आपका नाम अगली नस्ल में खत्म हो जाएगा। अगली नस्ल में आपका नाम नहीं होगा, लेकिन आप कोई किसी को गुर किसी को इल्म देंगे तो आपका ता क्यामत नाम होगा। तो हमने ये रवायत आके तोड़ी है। आके कोई बताता है ना बताए, हमने तो लोगों की हमने आंखें खोल दी हैं। मैं ये नहीं बहुत बड़ा दावा करता, लेकिन हमने होम्योपैथी लोगों की असल रूह हमने होम्योपैथी के लोगों को समझाई है। जो डॉक्टर अली की डिस्पेंसरी में दवाई यूज होती है वो मैंने लोगों को बताई है। हमने कुछ नहीं छुपाया अपने आप से, हमने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है। और इसीलिए हमें पता है, हम ये समझते हैं, हमें अंदाज़ा है कि इससे आपके इल्म में इजाफा होगा। फिर खुदा आपके और दरवाज़े खोलता है, आपकी अक्ल के और दरवाज़े खुलते हैं। भाई नबियों ने लोगों को रास्ता बताया तो नबियों की शोहरत इज्जत वकार में कोई कमी आई है? बताए ना, आज भी उनके दरबारों पे उनके कब्रों पे लोग दौड़ते हैं, सजदे देते हैं, भागते हैं। कभी किसी अमीर की कब्र पे भी कोई गया है? बताएं मुझे, किसी अमीर की कब्र मुझे बताएं जहां रश लगा हो। कब्र किसकी? फकीर की, इलम वाले की रश लगते हैं ना। क्या हुआ, उन्होंने लोगों को दिया रास्ते दिखाए ना, रास्ते दिखाए ना। तो आप क्यों घबराते हैं रास्ते दिखाने से? आप क्यों घबराते हैं रास्ते दिखाने से? अगर आप रास्ते दिखाएंगे तो खुदा आपकी पता नहीं कहां कहां से मदद करता है, आपको पता भी नहीं होता। आपको पता भी नहीं होता कहां कहां से गैब से मदद आ जाती है, क्योंकि आपका सौदा खुदा के साथ होता है। आप खुदा के लिए काम कर रहे होते हैं, उसकी मखलूक के लिए काम करते हैं, तो फिर खुदा तो कुछ भी कर सकता है। भाई जलजला आए तो लाखों मार सकता है, कोरोना आए तो लाखों उड़ा के ले जाएगा। तू तो कुछ भी कर सकता है। आप तल्लक रिलेशन उसके साथ बनाए ना जो कुछ भी कर सकता है। आप उसके साथ तल्लक बना रहे हैं, उसकी रवश को अपना रहे हैं, जो अपने ऊपर से जब बीमार हो जाता है तो मक्खी भी नहीं हटा सकता। इंसान की यही औकात है ना, यही औकात है उसकी। आगे चलते हैं जी। टॉन्सिलाइटिस, हाँ टॉन्सिलाइटिस के बड़ा टॉन्सिलाइटिस में दो चीज़ें याद रखें, ट्यूबर ब्रैटाकार, ट्यूबर ब्रैटक, ये दो चीज़ें आपको जहन में रखनी चाहिए। अब ट्रांसल कहेगा जब वालद को भी है तो फिर पीछे कार्सिनोसन हम लगा देंगे। अच्छा ट्रांसल के साथ बुखार है, गला सुर्ख है, हम तो सिर्फ ट्रांसल वाला बहा के दिए, मेरे बच्चे को ट्रांसल है, मैं कहती हूँ बच्चा खोलो जी, मुंह खोलो, मुंह खोलो, बच्चा मुंह खोलता है, सुर्ख है, तो हमने क्या करना, ट्यूबर वाला डोना ब्रैटक आप देते हैं, मुँह खोलो मुँह खोलो, पास के नूडल्स बने हुए हैं तो हमने क्या करना है, ट्यूबर सलेशिया पराठा काफ दे देनी है, ट्यूबर एप्पल सर पराठा काफ दे देनी है। मोटे मोटे हैं, किसिंग हैं, बिल्कुल जुड़े हुए हैं, बॉल बने हुए हैं, हमने ट्यूबर एलोमिन पराठा काफ दे देनी है। ये चार दवाइयाँ, तीन दवाइयाँ हैं, दो तो आपने बेस सेट की हुई है,
ट्यूबर ब्राटा कार्प। ब्राटा कार्प गले की बहुत बड़ी दवाई है और कभी आपको मैं यूज नहीं करेगी। एक्यूट कंडीशन में सुर्खी आई हुई है, सुर्ख बॉल है, बुखार है, आप ट्यूबर बेल ब्राटा कार्प दे दें। बहुत ज़्यादा कोई मसला हो जाता है तो फिर आप बायोकेमे की तरफ चले जाएंगे, बच्चा वीक है, कमज़ोर है, तो आप उसको काली में और फेरम फास साथ 200 की एक एक डोज दे दें, बुखार उतार देगी, गले नीचे आएगी। आप उनको कहें बच्चे के ट्रांसफर ठीक होने में 4 से 6 महीने लगेंगे, इससे कम वक्त ही ना तय करें। दरमियान में बुखार हो, एक्यूट हो, तो बेलाडोना ब्राटा कार्प एक्स्ट्रा दे दें, काली में और फेरम फास एक्स्ट्रा दे दें, सलेशिया अगर पास वाले हैं तो एक्स्ट्रा दे दें। 4-6 महीने से पहले कमिटमेंट ना करें। एक तो मरीज पक्का हो गया आपका 6 महीने के लिए, पक्का हो जाएगा ना। आपने कहा 6 महीने लगेंगे, आप उसको कहेंगे हफ्ते में ठीक होंगे, तो हफ्ते में तो ठीक नहीं होंगे। जल्दबाजी मत करें, घबराएं मत, जल्दबाजी ना करें कि यार मरीज भाग जाएगा। उसको कहें बीबी 6 महीने लगेंगे, जाता है तो जाने दे, और कोई आ जाएगा। जब आपने उसको कहा ना 6 महीने, और ये तो बेल्ट जो ऐसी पक्की बेल्ट है, ये जो आपकी केपीके की है, साउथर्न पंजाब की है, आप कहेंगे ना साल इलाज कर रहे हैं, उसने साल आपसे नहीं जाना, पठान तो जाता ही नहीं है। मैं कई दफ़ा मरीज आता है ना 6 महीने, मैं कहा खान 6 महीने लगेंगे, मैं अगले महीने में आता है, मैं क्या सुना खान क्या, वो अभी तो 6 महीने थोड़ा हुए हैं। कितने मज़े के मरीज हैं यार अल्लाह के बंदे। अब आएगा मरीज, सबसे मुश्किल मरीज है ना शहर का, और ये जो आपके इंडियन माइग्रेटेड पेशेंट है, इनको कैंसर होगा 2 दिन की, मैं तो 2 दिन की देता ही नहीं, उन्हें नहीं सर जी देना, फिर कल आ जाए। मैं कह यार रुकी और से करा लो, मैं नहीं देता। मरीज को कैंसर है, तू मुझे कहता 2 दिन की दवाई दे, मैं नहीं देता। फिर आगे मिलते उन्हें नहीं देना जी, मेहरबानी करें, चले हफ्ते की। मैं कह नहीं भाई, मेरी हफ्ते की मैं तो देता ही नहीं दवाई। फिर मुड़ा आएगा, अच्छा कितनी देंगे, मैं कह कम अज़ कम 15 दिन की या महीने की लिखूँ। अच्छा चलें जी दे दें, आप बड़े सख्त हैं। पठान को कहेंगे इधर, वो कहेंगे 6 महीने, 2 महीने की भट्ठी बना दें, बाद कहते 6 महीने की बना दो। तो मरीज के एरिया जो है उसको फोकस कर, पेशेंट किस इलाके का है, और कॉन्फिडेंस से करना है आपने। अगर आप उसको कहेंगे और वाकई ट्रांसफर में 5-6 महीने लग जाते हैं जी पूरा केयर होने में, आप उसको कहेंगे हफ्ते में ठीक हो, जो उसने तो भाग जाना है आपसे। उसने कहा हफ्ते में ठीक हो, मैं तो 2 हफ्ते आपको डॉक्टर साहब दे चुका हूं, मेरा बच्चा तो नहीं ठीक हुआ। 6 महीने में ट्रांसफर, 6 महीने से अगर 8 महीने भी लग जाते हैं ना, जब उसके 70-80% ठीक हो जाएंगे ना, वो फिर 2 महीने और भी खिला देगा उसको। तो ये प्रैक्टिस के गुर भी हैं। एक्यूट को साथ अटैच कर ही रखें, कराने को लंबा टाइम दें, और उसको कहें कि बीच में कोई मसला होता है, कोई प्रॉब्लम होता है तो आप मुझसे राबता करें, कोई तकलीफ हो जाती है, कुछ हो जाती है, 1-2 दिन की पुड़ियाँ साथ दे दें, फिर दे दें, आज फिर दे दें। मेरी तो आदत है, मैं तो 2 दिन के पैसे भी नहीं लेता किसी से, और मैं 2 दिन वाले को मैं सीट पे भी नहीं बैठाता कि कुर्सी पे बैठ के दवाई लेगा, वो खड़े खड़े ले के बाहर निकल जाता है। हम उसको ये नहीं कहते कि सीट पे बैठो, खड़े खड़े पैसे कोई नहीं जाओ। वो पता क्या करेगा, वो कहेगा यार पैसे भी नहीं दिए तो बंदा ठीक हो गया, 2 दिन की दवाई का, 2 दिन बाद फिर आ जाना, फिर आ जाना, फिर आ जाना। और जितना एक्यूट पेशेंट आपको मशहूर करता है, क्रॉनिक नहीं करता, ये मेरी बात याद रखें। मल्ले वाला किधर जा रहे हो जी, पेट दाओ, गुर्दे दर्द जा रहे हो, वापस सीधा होके जा रहा होता है, वो कहाँ से दवाई ली है जी, वो बच्चा रो रहा था जी कल के बुखार, ये वो कहाँ से दवाई ली है जी। आप कह रहे हैं मैंने 2 दिन के पैसे लिए, उसने 50 मरीज आपको भेज देने। साइंस है ना ये भी, इसको भी समझें। दूसरा 2 दिन वाला बैठेगा नहीं, आपको खड़े खड़े दवाई दें, निकले जाए।
वो 2 दिन मतलब आपके पास 2 घंटे तो नहीं बैठेगा, आपके पास 2 घंटे घंटा बैठ वेट करेगा, 3 घंटे वेट करेगा, वो तो क्रॉनिक डिजीज वाला करेगा। तो टॉन्सिल टार्च मारे, दवाई लिखे, टार्च मारे, दवाई लिखे, ट्यूबर बैसिलिन आपको सेट होनी चाहिए आपके दिमाग में पहले से बैठी होनी, ट्यूबर ब्रेटा का बीच में एक दवाई ऐड करते जाएं, बेलाडोना ऐड कर दें, एप्पर सल्फ ऐड कर दें, स्लेशिया ऐड कर दें, साइकोटे गए तो कारसी ट्यूबर में डोरिम लगा के दे दें। इतनी सारी साइंस है टॉन्सिल की, और टॉन्सिल के लिए लोग वो टॉन्सिल निकलवाते हैं, इतने परेशान होते हैं यार। चार दवाइयाँ ज़्यादा नहीं हैं, चार दवाइयाँ हैं, क्या बेलाडोना है, स्लेशिया है, एपर सर्फ है, एलोमिना, दो तो आपने पक्की माइंड पे पहले ही बनाई हुई हैं, वो तो याद है आपको, मैंने ट्यूबर तो ब्रेटाकार तो मैंने देनी ही देनी है। तो बीट में टार्च मार के एक दवाई लिखनी है आपने, फिर भी अगर आप नहीं प्रैक्टिस कर सकते तो फिर आपको कोई हक नहीं है प्रैक्टिस करना, सीधी सी बात है, छोड़ दें। इतनी आसान, इससे ज्यादा मैं आसान नहीं कर सकता इसको, इससे ज्यादा आसान नहीं कर सकता भाई, ना आसान हो सकती है जितनी आपको बता रहे हैं। और ये वो, ये सिर्फ मैं आपको ये नहीं बता रहा ये आसान है, तो बस ये रिजल्ट प्रोड्यूस करेगी, ये रिजल्ट प्रोड्यूस करेगी। नेक्स्ट आगे हो गया जी टॉन्सिल्स, दो दो तीन तीन चार चार दवाइयां आपको अगर याद रखती हैं। अब वो जो कहते हैं ना, वो कहते हैं हिस्ट्री लें, कहानी करें, लंबी कहानी, कौन जीता है तेरी जुल्फ के सहारे होने तक, उसने जाके परे एंटीबायोटिक, 2 दिन दफ्तर जाना होता है, रात को माँ ने बाकी सोना होता है, वो कहते हैं यार ये तो ये चक्कर है, डॉक्टर वापस आ देता है सामने, वो भाग जाएगा। नेजल, अब अक्सर कंप्लेन हमारे पास जो आती है ना, बच्चा रात को असल में पेरेंट्स को सोने नहीं देता, नाक बंद होगा उठ के बैठ जाएगा, रीढ़ शुरू कर देगा, माँ भी उठेगी, दोस्त दफ्तर में क्या यार मुसीबत है। अब ये जो ट्यूबर तो आपने रखनी है, मेडोरिनम आपने रखनी है, ये पक्की रखनी है। अब नाक बंद होने की आप सडनली या कोल्ड टेम्परेचर से एपर सब हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, और फिर हम एक दवाई आपको 70-80% रिजल्ट देगी, अमोनियम कार्ब, बच्चों के नाक बंद होने, आप अमोनियम कार 1 mm दें, 30 दें, फिर हफ्ते बाद रिपीट करें, शुरू में ट्यूबर लगाएं या बेसिलियम लगाएं, माँ बाप साइकोटे या तो साथ में डोरिनम ऐड कर दें, आपके नाक खुलने के बाद अगली जगह माँ आएगी कहेगी बच्चे के नाक खुल गया। जितने भी इन्फेक्शन्स हैं, चाहे वो नेजल हैं, वो जो चेस्ट के हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक्स के हैं, ट्रांसलाइटर्स हैं, इन्फ्लेमेशंस हैं, आप ये ट्यूबर को, मेडोरिनम को, इनको मत भूलें, ये आपकी बेस सेट करते जाएंगे और बच्चों को निखर जाएंगे, उनके चेहरे बदल जाएंगे, उनके कलर चेंज हो जाएंगे। और ये हमने हजारों बच्चों की हिस्ट्री ली है, इनके मैक्सिमम साइको, अब आप देखें ना साइकोसिस है कितना फैला हुआ, अब जिस तीसरे चौथे बंदे की नेक पे गर्दन पे देखेंगे मसे होंगे, हाई साइकोटिक। टीबी हमारे रीजन में बहुत ज्यादा फैली हुई है, ट्यूबरक्लोसिस हर फैमिली में, दूसरी तीसरी फैमिली में ट्यूबरक्लोसिस पड़ा है। तो हमने अपनी सोसाइटीज के लिए ये सारों सैकड़ों बच्चों की हमने हिस्ट्रियाँ ली हैं, फिर जाके इस पे हम पहुँचे हैं, इस सतह पे हम पहुँचे। आपने क्या समझा मैंने डायरेक्ट ट्यूबर शुरू कर दी होगी, मैंने बेलाडोना दी, ब्रेटाकार्ब दी, ये दी, फिर जाके ट्यूबर लगाई, फिर बेसिलियम लगाई, फिर केस रुके, फिर मिडोरिनम लगाई, फिर केस रुके, फिर कारसिन। तो फिर ये मुसलसल कई सालों का तसलसल का ये सफ़र है, और वो हम चाह रहे हैं कि हम जाए, हमारी कम्युनिटी का इज्जत वकार तभी बढ़ सकता है ना।
रेवोल्यूशन एक क्लीनिक चलने से नहीं आता, हजारों चले, सैकड़ों चले, फिर आएगा। इसलिए हम चाह रहे हैं कि होम्योपैथी चले, क्लिनिक चले। इसलिए हमें कोई आर नहीं है, हमें कोई मुश्किल नहीं है, हम सुकून महसूस करते हैं। कि वो आगे कहते हैं, मैं आज पहले 5 मरीज देखता था, आप 50, हमें तो खुशी होती है 50 देख रहे हैं, 100 देख रहा है, हमें तो खुशी होती है, हमें तो कोई जेलसी नहीं होती भाई, हमें तो कोई जेलसी नहीं होती, हमें तो खुशी होती है भाई। आपका एक होम्योपैथ डॉक्टर, मेरे तो अजीब बात होती है, और यार मेरा जानने वाला कहीं अफसर लगा हुआ है तो मुझे खुशी होनी चाहिए ना, मेरा जानने वाला, वो एक और बैठा होगा तो मेरे मुझे क्या है, एक थर्ड बंदा बैठा है, एक एलोपैथिक डॉक्टर 100 मरीज देख रहा है तो उससे मेरी क्या खुशी है। मुझे कोई कहेगा कि फलां होम्योपैथ डॉक्टर 100 मरीज देख रहा है तो मुझे तो इस बात की खुशी होगी कि वो मेरा जानने वाला, मेरे कम्युनिटी का बंदा है। भाई आपका रिश्तेदार, आपका भाई, आपका दोस्त कहीं डीसी लगा है, एसी लगा है, कमिश्नर लगा है, तो यार कुछ ना कुछ तो फायदा पहुंचाएगा ही ना। यार मामे का पुत्र आ जाए, चलो छोटा मोटा काम इसका कर ही दूं, तो दूसरा बैठा हुआ तो अंदर ही नहीं घुसने देगा आपको। तो हम तो खुश होते हैं कि हमारा जानने वाला, हमारा मिलने वाला, हमारी कम्युनिटी का बंदा कहीं तरक्की कर रहा है, कहीं बैठा है, तो यार वो मेरी इज्जत है ना। हमें तो यकीन है, बाद वक्त कई सिंह से कॉल आती है, तो वो मैं कहता चलो फिलहाल होम्योपैथ, क्योंकि नज़दीक होम्योपैथ ढूंढो यार, उसके पास चले जाओ, मेरी बात करा दो, तो वो भी बंदा जान रहा होता है, वो भी इज्जत करता है। तो यही हमारी इज्जत है ना, यही कम्युनिटी की इज्जत है कि आपका जानने वाला कहीं बैठा होगा, किसी जगह बैठा होगा, वो आपकी इज्जत है। वो दूसरा बैठा होगा तो जो आपको जानता ही नहीं है, तो क्या इज्जत है आपकी? फिर पता नहीं क्यों जेलसी है आपको, किस बात की जेलसी है भाई? हम तो चाहते हैं होम्योपैथी की। आप यकीन माने, परसों मेरे पास ये अपना बुकार भुट्टा साहब, वो इनका हेल्थ केयर कमीशन के वो एक बंदा, वो कहना यार मैं देखता हूँ कि मैं पिंडी में बड़ी होम्योपैथी है, राहुल पिंडी यही कह रहा मैं, और पिंडी शहर में इतनी होम्योपैथी। उसकी वजह ये है कि यहाँ हमने किसी किस्म, यहाँ पहले प्रैक्टिशनर भी बड़े अच्छे गुजरे हैं, लेकिन हमने कोई कसर नहीं छोड़ी। अब देखना कहाँ कहाँ से सफ़र करके आप लोग आते हैं, पिंडी आ रहे हैं ना, यहाँ से तो कोई बार नहीं। कोई कराची में तो इस तरह का मामला नहीं कि लोग जा रहे हों, कहीं जा रहे हों, क्यों जा रहे हैं यार? हमारा दिल बड़ा खुला है, हमारे अंदर एक्सेप्टेंस है, हम लोगों को कबूल करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, हम अपनी बरादरी समझते हैं, हम अपने रिश्तेदार समझते हैं, हम अपने अजीज समझते हैं उनको, और जो खुद करते हैं वही उनको बताते हैं। और ये वलियों पैगंबरों का सेवा है, ये साइंटिस्ट का सेवा है। कार्सी ट्यूबर मेडोरिनम, हैपर सल्फ, अमोनियम कार्ब, सबाडील, जहाँ छीकें आएंगी सबसे अच्छा जो काम करती है वो सबाडीला करती है, जहाँ नाक बंद होगा सबसे अच्छा करती है अमोनियम कार्ब। लाइकोपोडियम भी है, लिम्ला माइनर भी है, ट्यूक्रोमेरा वेरम भी है, दवाइयाँ और बहुत सारी हैं, लेकिन मैं आपको जो वो जो ज़्यादा रिजल्ट देने वाली हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ एक बहुत कॉमन कंप्लेन आती है पोस्ट नेजल ड्रिपिंग की, पीछे जब पलक में गिरता है ना बच्चे के नज़ला, तो उठ के बैठ जाएगा, गला साफ करके उठ के बैठ जाएगा रात को। यहाँ ट्यूक्रोमेरा वेरम बहुत अच्छा करती है, छोटों में भी और बड़ों में भी, और एपाटीका बहुत अच्छा करती है, ये यहाँ पेस्ट, यहाँ जो फंसता है नज़ला पीछे अलग में गिरता है। नाक बंद हो गया, कितनी कंप्लेन है, चेस्ट रेटलिंग, नाक बंद होना, छींके, और ये 4-5 कंप्लेंट में आती है। अब एडिनाइट्स वाला बच्चा भी नाक मुंह खोल के सोता है, और जिसकी नाक ब्लॉक होती है, साइनसाइटिस होता है, वो भी मुंह खोल के सोता है।
तो ब्रीदिंग जब डिफिकल्ट होती है, अक्सर जो एडिनाइट वाले बच्चे होते हैं उनके दिन को भी देखेंगे ना मुंह खुले होते हैं, तो वो एग्रेफिस पीछे यही रखे हैं ट्यूबर मेडोरिनम, आगे ग्रेफिस लगा दें, आगे अमोनियम कार्ब लगा दें, आगे साबा डीला लगा दें। और अब सीजनल एलर्जी, अब हमारे पास बहुत ज़्यादा पेशेंट्स आते हैं जो खास करके ये थ्रेशर सीज़न आ रहा है आज का थ्रेशर सीज़न अगर शुरू होने वाला, जो गंदम की कटाई होती है, फिर बहुत ज़्यादा कॉमन आता है, पोथोस बहुत ज़्यादा चलती है। आप पीछे ट्यूबर में डोरी ना, आगे पोथोस लगाए जाएं, आप आगे स्पोंजिया लगाई जाएं, आपका सीजन एलर्जी आ रही है, आप पीछे यही रखें, आगे अरेलिया रेसिमोसा लगा लें, आगे अम्ब्रोशिया लगा लें, आपके नाक में खुजली होती है तो रोंडो लगा लें, तालू में खुजली है तो वीथिया लगा लें। आसान नहीं है काम, एक एक आगे मेडिसिन चेंज कर, बेस या आप बेस को ना छोड़ें, बेस यही रखें। नहीं, अम्ब्रोशिया में आंखों में पानी बहुत ज़्यादा आएगा, अरेलिया जो है वो छींकें पानी सारा जो आपका एलर्जी आती है इसमें आती है, लेकिन आपको सबर डीला ज़्यादा सपोर्ट करती है। अच्छी आंखों से पानी आती है, यूफ्रेजिया ऐड कर दें, आंखों से पानी आता है और नाक से पानी आता है, वो जो है वो बहुत ज़्यादा बर्निंग पैदा कर देता है, आंखों में बर्निंग पैदा करेगा यूफ्रेजिया है, नाक में बर्निंग पैदा करेगा, यूँ लगेगा जहाँ तो वो एलियम सीपा है, नाक में खुजली होगी आप रोंडो दे दें जो खुजली बंद कर देगा, तालू में और हलक में खुजली होगी तो वीथिया रोक देगी। अब ये एक एक सिम्टम पे आप चेंज करते जाएं, एक एक उसकी बेस है उसके उसके साइड आप तब्दील करते जाएं, लेकिन बेस आप ना नहीं छोड़नी, जेस ट्यूबरक्लोनियम वाली मेडोरिनम वाली ये नहीं छोड़नी आप, तो आपके रिजल्ट बेहतर होते जाएंगे आगे भी। अब स्किन एलर्जी आ जाती है बच्चों में, अक्सर आ जाती है, उसमें आर्टिका यूरिन है, एपिस है, आर्सेनिक है, रस्ट आक्स है, गर्म से आ जाती है तो एपिस है, ठंड से आ जाती है तो आर्सेनिक है, रस्ट आक्स है, फूड से आ जाती है तो तभी आर्टिका है, फूड से आ जाती है तो अस्टॉकस है, अस्टॉकस है। डेढ़ घंटे से ज्यादा है फूड से, मैंने कहा एस्टोकस, एनी टाइप ऑफ फूड। अच्छा, अब ये होता है कि मिक्स फ्रॉग से आ जाते तो पल्सटिल है। और ये जो स्किन की एलर्जी है, इसमें देखिए वहां भी मैं आपको कह रहा हूं ना कि वहां काम करती है, आप कार्सी ट्यूबर में डोरिनम लगाते हैं या ट्यूबर में डोरिनम, यहां सेराइनम ऐड करते हैं ट्यूबर के बाद, सुराइनम स्किन में क्रोनिक डिजीज में सुराइनम है, सल्फर है, आप ट्यूबर के बाद सुराइनम सल्फर ऐड कर दें, बाकी आप लगाते जाएं, आपने आर्टिका लगानी है, एपल्स लगानी है, स्टाकस लगानी है, आर्सेनिक लगानी है, बेस सेट करते जाएं, बेस सेट करते जाएंगे आपके केस क्लियर होते जाएंगे। एंथ्रेक्सिनम जो है वो बेसिकली इन्फेक्शन है, क्रोनिक इन्फेक्शन, पिंपल्स निकल रहे हैं, सोराइसिस है, एक्जिमा है, जो इस किस्म के मसाइल हैं वहाँ आप एंथ्रेक्सिनम लगाएंगे। एलर्जी में एंथ्रेक्सिनम नहीं इतना अच्छा काम करती। एथ्रेनिक्स डीप एक्टिंग मेडिसिन है जहाँ जेनेटिक चेंजेस आ गए हैं, डीप एक्टिंग, वहाँ पर एंथ्रेक्सिनम काम करेगी, जैसे सोराइसिस है, जैसे एक्जिमा है, तो फिर वहाँ एंथ्रेक्सिनम काम करेगी। पिंपल्स हैं, चेहरे के दाने हैं, चाहे मर्दों के हैं, औरतों के हैं, वहाँ एंथ्रेक्सिनम से स्टार्ट करेंगे। चलें जी आगे चलते हैं जी, ये भी बड़ा अच्छा काम करती है एंटीपायरिन। जब हम कोई भी दवाई नहीं, फिर हम एंटीपायरिन की एक आध डोज देते हैं, बेहतर हो जाते हैं एंटीपायरिन। अस्टाकस बहुत ज़्यादा यूज होती है फूड्स में लिवर कंप्लेन के साथ, और बहुत ज़्यादा एलर्जी लोगों को लिवर कंप्लेन की वजह से भी होती है। लिवर के अंदर, लिवर एक बहुत बड़ी फैक्ट्री है, जब बहुत सारी प्रोटीन बन रही हैं, बहुत सारी चीज़ें डिटॉक्सिफाइड हो रही होती हैं वहाँ पे लिवर के, तो लिवर को की वजह से जो कंप्लेन आती है एलर्जीज की, या दाने या छाले या कुछ भी निकलते हैं, वो अस्टॉकस बहुत अच्छा करती है। पोलन पोटेंसी है,
विथिया खारिश तालू इसकी खार, और ये अभी देंगे ना आप 15 मिनट बाद मरीज कहेगा मेरी खारिश खत्म हो गई। विथिया ये तालू में खारिश, अलक में खारिश, अगर नाक के अंदर ये नथनों से खारिश डाल रही थी फिर अरुंडो हर्पिस तो फिर वो अलग इन्फेक्शन है ना, वो तो स्किन में यूज होगा, वो तो एक बैक्टीरियल एंड वायरल इन्फेक्शन है, वायरल इन्फेक्शन। हर्पिस जोस्टर वो तो एक नर्व पे अटैक करेगा, उसकी पहचान ये है कि उसका एक लाइन में इन्फेक्शन होगा, पूरी बॉडी पे नहीं होगा, एक नर्व पे अटैक कर, जहाँ तक वो नर्व जाएगी वहाँ दाने छाले बनेंगे और बर्निंग होगी। ये हर्पिस की क्लियर का पूरी बॉडी पे नहीं होगा, खास एक हिस्से पे होगा। हर्पिस की ये पहचान है कि वो नर्व पे अटैक करता है और एक नर्व को पकड़ेगा, सारी नर्वस सिस्टम को नहीं पकड़ेगा, कोई एक नर्व पकड़ लेगा, फेशियल नर्व पकड़ लेगा, यहाँ से कोई नर्व पकड़ लेगा, पेट पे कोई नर्व पकड़ लेगा, एक नर्व पे अटैक हो तो आप फौरन पहचान जाएं कि ये हर्पिस है, और उसकी बर्निंग होगी, लिमिटेड एरिया होगा, 2 फुट 1.5 फुट 1 फुट 6 इंच का, इतने से ज़्यादा एरिया ज़्यादा नहीं होता, मतलब 1 फुट से ज़्यादा एरिया नहीं होता हर्पिस का, 6 इंच 8 इंच 4 इंच इतना एरिया होगा, एक एरिया पकड़ेगा बाकी बॉडी पे कहीं नहीं होगा, तो फिर आप समझ लेंगे हर्पिस है। हर्पिस में सिंपली हम एक और वैसलीन ट्यूबर, हम डायरेक्ट हर्पिस पे जाते हैं, फिर हर्पिस में आपकी जो उसमें पानी छाले वाले उस पर रेप्शन होती है, बिल्कुल पानी भरा होता है, उस पर रनकुलस बल्ब बहुत अच्छा करती है, एंटम टार करती है, रस्ट्रक्स करती है, रनकुलस बल्ब बहुत अच्छा करती है, लेकिन आप जब हर्पिस जोस्टर दे के रनकुलस बल्ब देंगे आपका रिजल्ट बहुत अच्छा हो जाएगा, और बहुत ज़्यादा बर्निंग है, बहुत ज़्यादा बर्निंग है तो आप एंथ्रेक्सिनम साथ लगा सकते हैं, बहुत ज़्यादा बर्निंग है क्यूलेक्स आप दे सकते हैं, बहुत ज़्यादा बर्निंग है एचिलेंथिस है, एचिलेंथिस में बहुत ज़्यादा बर्निंग पाई जाती है, वो 30 में भी दे तो बर्निंग फौरन रोक देती है, कैंथ्रस रोकेगी, कैंथ्रस के भी जो छाले होते हैं पानी वाले होते हैं, ये बड़ी सिमिलरिटी है, कैंथ्रस बर्निंग छाले वाले रेनकुलस एचिलेंथिस, लेकिन हर्पिस आपने देनी है, हर्पिस दोस्त वो क्या करेगी, काम आसान कर देगी। ठीक है, आगे चलते हैं, चलें जी। अस्थमा मोस्ट कॉमनली हम डिस्कस कर ही गए हैं, हूपिंग कफ होती है, काली खांसी, काली खांसी में देखें ड्रोसरा बहुत अच्छा है, हनीमन ने मटेरियल मेडिका प्योरा में लिखा हुआ है कि काली खांसी के लिए जो ड्रोसरा बड़ी मज़े की दवाई है, फिर इसकी इसका निसोड भी पोटेंटाइज हुआ हुआ है पोटोसिन, फिर इसके में मिफाइटस अच्छा करती है, हैपरसल्फ है, स्पोंजिया है, लेकिन आप अगर पोटोसिन दे दें और ड्रोसरा की एक एक डोज दें फिर भी आपकी काली खांसी बहुत हद तक ठीक हो जाता है। पोटोसिन की डोज एक लिखें, एक ड्रोसरा लिख दें, बहुत सारे केसेस क्लियर हो जाएंगे। ट्यूबर भी दे सकते हैं शुरू में, ट्यूबर तो आप जितने भी आपके चेस्ट नेजल एयर इन्फेक्शन हैं इनकी तो माँ है ये, देखो जी देखो। होपिंग कफ होगी, क्यूप्रोमेट्रैप बेल है, बाकी बहुत सारी दवाइयाँ मैं आपको बैंड, आप ट्यूबर ड्रोसरा पोटोसिन इसको अगर आपके आप पे ग्रिप है ना आपके काली खांसी के केस यूं उड़ेंगे। और मिफाइटिस की खास सिम्टम है कि ये खांसी करते हुए उल्टी करेगा, अब खांसी करते हुए उल्टी मिफाइटिस बहुत अच्छा लगती है, खांसी करते हुए उल्टी ड्रोसरा बहुत अच्छा लगती है, खांसी करते हुए उल्टी एपिकाक लगती है, ड्रोसरा डीप है पोटोसिन मिफाइटिस भी डीप है, अक्सर ओपिंग कप पे उल्टी साथ आ जाती है, क्रुप इसको कहते हैं, क्रुप इसको बार्किंग कफ भी कहते हैं, कुत्ता खांसी। बोलने से खांसी, देखो चुप रहो तो खांसी नहीं होगी, ब्रायोनिया, चुप रहो तो खांसी नहीं होगी, फास्फोरस,
बोलेगा तो खांसी है। मूवमेंट से ध्यान में रखें, जब भी कोई प्रॉब्लम होगा तो ब्रायोनिया को पहले ध्यान में रखें। टीचर के ज़्यादा बोलते हैं, फिर तो वो आरम ट्राइफोलियम है, फिर कोका है, फिर अर्जेंटम मेट है, सिलीनियम है, ये सारी कॉस्टिकम हॉर्सनेस में आती है। लेकिन टीचर की जो दवाइयाँ हैं बोलने वाले स्पीकर्स की हैं, वो ड्रोसरा है, वो आपकी डिफ्थेरियम है, वो अर्जेंटम मेट है, वो सिलीनियम है, वो कोका है, आरम ट्राइफोलियम है बोलने वालों, हॉर्सनेस गला बैठ जाए। बच्चों में जा रहे हैं हम जी, हम बच्चों में जा रहे हैं, मुझे उधर ना ले जाए ना। क्रोलियम भी है ना, ड्राई कफ है, क्रोलियम रूब्रम, मेंथा पिप ड्राई कफ है। अच्छा मेंथा पिप, मैं तो तारक बैठे, तारक के क्लिनिक में एक बंदा है, बहुत पुरानी कोई 25 साल पुरानी बात है, कहना जी डॉक्टर साहब मैं तुम्हें तो एक दवाई दसा। मरीज गए बाबा साहब, था मैं कह रहा दस, कहना मेरी बीवी ने खांसी सी ना, तो ना ठीक हो, किसी से नहीं ठीक हुई, मैं काशीराम मैंने खरीद लिया, फिर मैंने पढ़ना शुरू कर दिया अलफ से। फिर जब मैं मेंथा पिप पे गया ना, तो उसमें लिखा था हर किस्म की खुश खांसी की दवाई मेंथा पिप है, वो वाकई बहुत काम करती है। कहता मैंने वो 30 में ला के दी अपनी बीवी को तो ठीक हो गई। मेंथा पिप पुदीना बोलते ना अक्सर यूज़ होता है ना नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए, कहवा पी ले पुदीना डाल के, मेंथा पिप अच्छा करती है। ड्राई कप में स्टिक्टा है, स्पोंजी है, ड्रोसरा है, ब्रायोनी है, र्यूमेक्स है, ये सारी ड्राई कफ की दवाइयाँ हैं। एलोमीना है, र्यूमेक्स यहाँ से उठेगी, ब्रायोनिया यहाँ से उठेगी, स्पोंजिया नीचे से उठेगी, चेस्ट से स्पोंजिया उठेगी, यहाँ से र्यूमेक्स उठती है, ये इस गुद्दी से। क्रोलियम भी नीचे से उठती है, फॉस्फोरस है, आर्सेनिक है, ये सारी ड्राई कफ है। टिप्स पे होने चाहिए ना, लेकिन टाइम लगेगा। बेस बेस समझने की कोशिश करें, बेसिस, अगर आप बेसिस समझ जाते हैं ना, और बेसिस मैंने आपको बड़ी आसान बताई है, काली खांसी है तो ड्रोसरा है, पर्टोसन है, नेजल है, ट्यूबर है, मेडोरिन, फिर बेसिस बेसिस को सेट करें। ट्यूबरक्लोसिस कफ होती है, ट्यूबर ड्रोसरा फास्फोरस आर्सेनिक आयोडाइड, आगे चलते हैं। और भी दवाइयाँ हैं, एक्लीफा है, निफ्थलीन है, बहुत सारी दवाइयाँ और हैं, लेकिन फास्फोरस और आर्सेनिक डाइट का जवाब ही कोई नहीं। इतनी बड़ी दवाइयाँ हैं टीबी की, मैं कहता हूँ जवाब ही कोई नहीं। टीबी की वजह से कैंसर हो जाता है, पुरानी पुरानी टीबी जितनी भी हो, ये दवाइयाँ ये अर्क निचोड़ के निकाला हुआ है उन्हें, एक्सट्रक्ट है इसको फास्फोरस और आर्सेनिक, बहुत बड़ी दवाई है। और फिर आपके पास पीछे ड्रोसरा हो, फिर आपके पास ट्यूबरक्लोनियम हो, बेसिलिनियम हो, तो फिर आपका हाथ हो साफ होता जाता है। चले जी आगे चले। एलर्जिक कफ, एलर्जिक कफ गिन गया हूँ ना पीछे, रेलिया, रेसिमोसा, अमरोशिया, ये सारी एलर्जिक कफ है ना, वो जो है आपकी क्रोलियम है, स्टिक्टा है, स्पोंजिया है, ये सारी एलर्जिक कफ्स हैं। एलर्जी की 25-30 दवाइयाँ हैं, आप इसको पढ़ें बार बार को, क्या विथिया पढ़ें आप, पोथोज पढ़ें, और आप पढ़ें रेलिया पढ़ें, आप अमरोशिया पढ़ें, आप रोंडो पढ़ें, विथिया पढ़ें, ये दवाइयाँ पढ़ें बार बार, ये पढ़ें, और बेस को ना भूलें, बेस को सेट रखें, आगे लगाते जाएं, लगाते जाएं, लगाते जाएं, आपके केस क्लियर होंगे। निमोनिया, निमोनिया के बहुत सारी वजूहत होती हैं, लेकिन हम कॉमन निमोनिया यहाँ पे ट्यूबरक्लोनियम है, न्यूमोकोक्सीन है, लाइको है, एंटमटाट है, फास्फोरस है, ब्रायोनिया, चेलिडोनियम। लाइको का, चेलिडोनियम का निमोनिया बड़ा प्रोमिनेंट होता है, नोज फ्लैपिंग होती है, बच्चे के नथने फड़क रहे हो,
पेनफुल निमोनिया होता है, बच्चा खांसता है, चेस्ट पे हाथ रखेगा, रोएगा, ब्रायोनिया, रेटलिंग कफ एंटमटॉट, दो दवाइयों में लथने पड़ते हैं, लाइको चेलिडोनियम, चेस्ट पेन के साथ ब्रायोनिया फास्फोरस, रेटलिंग के साथ एंटमटॉट, यही दवाइयां निमोनिया की। निकले आगे निकलेंगे, वायरल इन्फेक्शन, मीजल, हमने मीजल में बड़ा, मीजल जो है वो हम सिर्फ दो डोजेज देते हैं, एक ट्यूबरक्लोनिया, एक मार्बिलिना। पहले मैं पल्स देता था, ब्रायोनिया देता था, फेरमफास देता था, काली मेयर देता था, फंसे रहते थे। जब से ये निसोड आया ना इसका मार्बिलिनम का, एक डोज ट्यूबरक्लोनियम की, एक मार्बिलिनम की, हफ्ते की दवाई बना दो, चार दिन की, अगले दिन सेटल हुआ होता। इतना मज़े की लगती है ना मार्बिलिनम, खुश कर देती। खसरे, खसरे के रैश होंगे पूरी बॉडी पे, सिमेट्रिकल होंगे। खसरे की तीन चीज़ें ना भूलें, बुखार, कफ, नज़ला, रैश, रैश, बुखार, कफ, नज़ला। मतलब ये अगर तो खसरा है, टॉन्सिल में क्या होगा, गला ख़राब होगा, बुखार होगा, खसरे में क्या होगा, रैश भी साथ होगा। जब रैश ऐड हो जाएगा तो फिर खसरा है। चिकन पॉक्स, मोटे मोटे पानी वाले दाने, पस वाले दाने, चिकन पॉक्स है, वहाँ आप एंटमटॉट है, वहाँ रस, वहाँ भी बेस आपने रखनी है। वहाँ बेस किसकी रखनी है, मेलेंड्रिनम की रखनी है। वहाँ बेस आपने किसकी रखनी है, वायरोलिनम की रखनी है। वहाँ क्या करें, आप ट्यूबर दें, वायरोलिनम दें, या ट्यूबर दें, मेलेंड्रिनम दें, और आगे आप एंटमटॉट दे दें, रोस्टॉक दे दें, फिर कोई केस फंसता है तो आप काली सल्फ दें, फिर फंसता है तो सल्फर की एक डोज लगा दें, पल्सटीला लगाएंगे, आपका चिकन पॉक्स। हमारे पास एंटमटॉट, रोस्टॉक, ऑल्टरनेट बहुत चलती है, बेतहाशा दो दिन में सेटल कर देता है चिकन पॉक्स को। मम्स, अच्छा मम्स में जिस तरह मैंने कहा ना, वहां मार्बिलिनम गोली की तरह लगती है, यहां पैराटाइडिनम गोली की तरह लगती है। आप ट्यूबर दें, पैराटाइडिनम दें, हम तो दो एक एक डोज दे के दो पुड़ियाँ चार अलग बांध भी देते हैं कि कल तक ना बेहतर हो तो कल फिर एक डोज ले लेना। हालां मम्स की और भी बहुत दवाई है, मतलब पल्सा बहुत बड़ी दवाई है, लेक्सिस बहुत दवाई है, आपकी मरकरी बहुत, मर्कसॉल, मर्क आयोडाइड, मर्क आयोड्रोब्रम, राइट लेफ्ट दोनों, मर्क आयोडाइड फ्लेव राइट की है, मर्क आयोड्रोब्रम लेफ्ट की है। फिर यहाँ जबरोंडी काम करती है, यहाँ सिस्टिस काम करती है, और ये जो एरिया है ना हमारा, ये जो एरिया है इसमें बहुत सारी मज़े मज़े, सिस्टर्स बहुत अच्छा करती है, मर्क करती है, ब्राटा कार्ब करती है, ब्राटा आयोडाइड करती है, ब्राटा म्योर करती है, कल्केरिया आयोडाइड करती है, यहाँ बहुत अच्छा करती है सिस्टर, यहाँ बहुत अच्छा करती है सेक्लोफ्लोरिया। तो ये तो टिप्स पे होनी चाहिए ना, ये एरिया, यहाँ का कैंसर ठीक हो जाता है इन दवाइयों से, सिस्टर यहाँ का कैंसर ठीक करेगी, इस एरिया से लेके ये एरिया जो है, ये एरिया यहाँ का कैंसर आता है, आप सिस्टर्स दें, आप सेक्लोफ्लोरिया दें, आप ब्रेटा कार्ब दें, आप राइट लेफ्ट में मर्क आयोडाइड फ्लेव रूब्रम दें, कैंसर तक ये ठीक करती हैं दवाइयाँ। ग्रिप होनी चाहिए, ग्रिप होनी चाहिए और बेस होनी चाहिए। जितने इन्फेक्शन हैं इनकी बेस आपको पता होनी चाहिए। लिहाजा अगर बेस आप सेट करेंगे, दवाइयाँ आपकी रेपर्टरी भी मौजूद है, रेपर्टरी की भी दवाइयाँ तभी काम करेंगी कि आपकी बेस सेट हो जाए, बेसिस को सेट करें और इन्फेक्शन की बेसिस को समझें। फिर कोई चीज़ नहीं ठीक होती, कान का इन्फेक्शन नहीं ठीक होता, यहाँ सूडोमोनास बहुत मिलता है, कल्चर करा लें, देखें कौन सा बैक्टीरिया है इसके अंदर, उसको साथ ऐड कर लें और आसान हो जाएगा काम।
चलें जी। हो गया निमोनिया वायरस। आगे हमने एक लाइन लिख दी है, एनी एंड एनी पॉजिटिव बैक्टीरियल वायरल फंगल फैक्टर्स फॉर एग्जाम्पल एट्राकोकस कोविड कोविड में आपको ट्यूबर बैसिलियम इन्फ्लुएंजम और लेक्सिस चेस्ट इन्फेक्शन में चेस्ट निमोनिया जो कोविड का है उसमें लेक्सिस बहुत बहुत रिजल्ट निकाले हैं लेक्सिस ने। और लेक्सिस हमने इसलिए किया कि ये पॉइजन है और बहुत सारे बैक्टीरिया बहुत सारे जो बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन है इनको पॉइजन बहुत अच्छा पॉइजन भी आनन फानन बंदे को मारता है ये भी मारते हैं लिहाजा हमने इसको एक बड़ी जो मेडिसिन है पॉइजन वो हमने लगाई है। वो भी क्या करता है लेक्सिस क्या करता है वो भी लंग्स का इन्फेक्शन निमोनिया करके बंदे को मार देता है। फिर ब्लड क्लॉट होता है ब्लड क्लॉट कौन करता है हमारा एक और सांप है बोथ्रोब वो क्लॉट करता है लेक्सिस करता है। यहाँ इमरजेंसी में जो बीमारियाँ जानलेवा हैं जो जिंदगी का खात्मा करती हैं उनको दवाइयाँ भी वैसी ढूंढ के लगाए ना जो जानलेवा हैं। शेर का शिकार जो है वो डंडे से नहीं होगा एलजी का करतूस मारोगे तो। डंडे से शिकार जो है ना वो शेर का नहीं होता उसके लिए वेपन भी उसी किस्म का चाहिए। अब ये भेड़ नहीं होती जो पीली सी जो काट काट जाती है लोगों को एपस जिसकी बहुत ज़्यादा मशहूर है दवाई मैंने एपस बड़े अरसे से देनी छोड़ दी मैं लेक्सिस की एक डोज देता हूँ फौरन ठीक हो जाती है। मैं कह ये भी जहर इससे बड़ा जहर मारो इसके ऊपर हम तो बड़े अरसे से अब लेक्सिस का इस्तेमाल करते हैं। जितने पॉइजनिंग इफेक्ट आ जाते हैं फोड़े बन जाते हैं कर अब लेक्सिस दें फौरन क्लियर करती है इससे बड़ा पॉइजन है कोई नहीं। कारबंकल को हम पहले टेरेंटोला से उड़ाते थे टेरेंटोला क्यूबेंसिस बहुत अच्छा ठीक करता है लेकिन जब से हमने लेक्सिस शुरू की हम टेरेंटोला भी हम भूल गए। तो जो बीमारी है उस बीमारी की नियत के मुताबिक दवाई सेलेक्ट करिए। मतलब आपने चुकन्ने हो के सही फाइट करनी है भाई जंग में तो आप रात को आप हिस्ट्री देखें जर्नैलों की रात सोते ही घोड़े की पीठ पे थे जर्नैल घोड़े की पीठ पे सोते थे तब जंगें जीती जाती थी। हाई अलर्ट रहना पड़ता है फुल फोकस चुकन्ना वेपन तैयार कौन सा ग्रुप लगाना है कहाँ लगाना है निसोड़ लगाने हैं पॉइजन लगाने हैं स्लो चीज़ें हैं तो स्लो चीज़ें लगानी है। खेलने के भी तरीके ना टेस्ट खेलना है वन डे खेलना है T20 खेलना है मैच है ना ये भी तो आप टुक टुक करते रहेंगे तो गया अगला तो मार के 100 सेंचुरी मार के परे निकल जाएगा आप तो गए पारक हैं। इसलिए आपने वेपन सही रखना है ऑर्डर सही में रहना है एक्टिव रहना है चुकन्ना रहना है आपको पता होना चाहिए बैक्टीरिया इन्फेक्शन क्या है वायरल इन्फेक्शन है फंगल क्या है पॉइजन के क्या इफेक्ट हैं कौन सी दवाइयाँ आनन फानन काम करती हैं कौन सी दवाइयाँ जानलेवा हैं कौन सी दवाइयाँ कितनी शिद्दत से काम करती हैं इस पर ग्रिप होनी चाहिए यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। और इसी से तब्दीली आएगी इसी से रेवोल्यूशन आएगा ऐसे नहीं आएगा। हमने नई जिद्दत पैदा की है इसके अंदर हमने आसान किया है मैंने सिंप्लीफाइज किया है हमने थेरापीटिक्स रीसेट किया है हमने मटेरिया मेडिका रीसेट किया है हम वायरल को ले के आए हम बैक्टीरिया को ले आए हमने जेनेटिक डिसऑर्डर ले आए हम सारी चीज़ें इसके अंदर लेके आए हैं। और हम ये चाह रहे हैं कि ये होम्योपैथी इसी तरह फैलेगी कि जब आप इस पर फोकस करेंगे
और ये तो आम बीमारियां हैं, ये हमारी तो आम बीमारी हैं, गले के टॉन्सल हो गए, चेस्ट इन्फेक्शन हो गया, डायरिया हो गया, कॉन्स्टिपेशन होगी, सीलिएक होगी, ये तो आम बीमारी है। चले जी आगे, सीलिएक कर गए हम आगे, चले जी ये काफ़ी हो गया। फंगल में आप देखें ना, ये भी एक निसोड है फंगल में, कैनाडीडा, सुना नाम कैनाडीडा, मैं वो मैनचेस्टर हॉस्पिटल इंग्लैंड में था, तो मेरी बच्ची को वो कहती फंगल है, गोरी थी, मैंने कहा इसको कैनाडीडा आपने डायग्नोज किया, आपको कैसे पता कैनाडीडा, हाउ यू नो कैनाडीडा। फिर मैंने उसको तारफ कराया कि मैं मेरा डॉक्टर आई नो अबाउट द कैनाडीडा, तो फंगल में होता ही कैनाडीडा है, वो कैनाडीडा हमने ही मंगवाई है। फंगल इन्फेक्शन में ये बहुत अच्छा काम करती है, ये अक्सर चार पे फंगल लगा होता है वो लोग खा जाते हैं, वैसे फंगल कहीं ना कहीं से ये ट्रांसमिट होता है, सेक्चुअली ट्रांसमिट होता है, वैसे भी लगता है फंगल इन्फेक्शन, थ्रश ये होता है वजाइनल, बहुत ज़्यादा फंगल इन्फेक्शन है, फिर आपका थ्रोट के अंदर, ये आपका मुँह के अंदर बहुत ज़्यादा फंगल इन्फेक्शन है, तो आप और कोई दवाई दें, कैनाडीडा की डोज दें, आप बैक्टीरिया दें, कोई और दें, तो फर्स्ट क्लास काम हो जाएगा। चलें जी, कान का मैं बोल नहीं गया, आगे बोल गया हूँ, अनीमिया भी अच्छा, अनीमिया के देखें, हमने कहा कि अनीमिया को, अनीमिया की कॉज पता करें, ये नौ हो गए यार, दो घंटे हो गए ना, दो घंटे हो गए, अनीमिया की कॉज अक्सर छोटे बच्चों में, एक तो भूख नहीं लगती, जो पहले तो उनकी भूख ठीक करें तो अनीमिया ठीक हो जाएगा, बहुत ज़्यादा इनके अंदर वर्म होते हैं, बहुत ज़्यादा अनीमिया, आपको अनीमिक बच्चा साइना का नज़र आएगा, ये आंखें यूं बिल्कुल पतली पतली सी, यूं यूं दरसी चिड़चिड़ा सा नोज करता, रात को उल्टा सोना, टीथ ग्राइंडिंग करना, साइना की सास सेंटर, आप देंगे दो चार दिनों दस दिनों में, साइना 30 में दें, 30 में, हाई में ना दें, हाई में ये ग्रोथ रोक देता है, सब मैंने देखा कि मैंने जब भी 1 एमडी इतना अच्छा रिजल्ट है जितना 30 में देती है ये, क्योंकि बच्चे होते हैं ना 30 से बहुत अच्छा क्लियर होते हैं। अब थ्रेड वर्म में हमारे पास दो दवाइयाँ बहुत ज़्यादा काम करती हैं, ट्यूक्रोमेरावेरम, जो बच्चे खारिज करते हैं रेक्टम पे उनको ट्यूक्रोमेरावेरम दें, जो टीथ ग्राइंड करते हैं इनको साइना दें, और शुरू में ट्यूबरक्लोनियम लगा दें या बेसिलिनियम लगा दें। अब बाकी दवाइयाँ और भी हैं, फ्लैक्स मॉस भी है, चिलोन भी है, और सेंटोनाइंट है, बहुत सारी, छोड़ हमने तो प्रैक्टिस ही छोड़ी है, कोई और, मैं चिलोन भी बड़ी शुरू में देता रहा और फ्लैक्स मॉस, ये सारी हमने बस छोड़ दिए। ट्यूबर बहुत अच्छा रोकती है, बहुत अच्छा निकालती है, जो किसी दवाई से कीड़े ना निकलें वो सिक्रीनम दें, किसी दवाई से, और की ये तो सिक्रीनम तो ऐसी दवाई है कि मैंने जो कैंसर के जख्म होते हैं जिनके अंदर सुंडियाँ इतनी इतनी बन जाती हैं, ओवरनाइट हमने ठीक किया, ओवरनाइट एक एक डोज जब मैंने दिया अगले दिन सुंडियाँ गायब थी। कीड़ों पे इसका इतना असर है ना इस सिक्रीनम का। अभी मेरे पास अफसाबाद से एक बच्चा था, उसके पेशाब पे कीड़ियाँ आ जाती थी और रेपिटरी में कोई दवाई नहीं मिलती थी, हमने उसको स्क्रीन में दी, बिल्कुल ठीक हो गया। तो ये कीड़ों पे इसका बड़ा रोल है स्क्रीन में, चाहे वो कीड़े जख्म बन जाएं, उस पे कीड़े आ जाएं, चाहे पेट में कीड़े आ जाएं, ये कमाल की दवाई है। फिर एनीमिया की कीड़ों की वजह देखें, भूख नहीं लगती उसको देखें, वैसे हमारे पास जैसे वीट एलर्जी के बच्चे होते हैं उनको, उनके वो अनीमिया का शिकार होते हैं, तो वे वीट एलर्जी का इलाज करें, उसमें आप बेसिलिनियम दें, उसमें आप एलोज दें, उसमें आपकी लाइकोपोडियम बहुत अच्छा वीट एलर्जी में काम करती है, उसमें लेसिथीन बहुत अच्छा काम करती है, हमारे एक दोस्त हैं डॉक्टर उस्मान साहब, वो लेसिथीन का बड़ा इस्तेमाल कराते हैं। फिर एलस्टोनिया,
जिन बच्चों के वीट एलर्जी की वजह से मोशन ठीक नहीं होते, लेकिन बेस नहीं छोड़नी, बेस इसमें बेस नक्स बेसिलिनम नक्स कार्सिनोस बेसिलिन ये नहीं छोड़नी, बेस नहीं छोड़नी, फिर लाइको भी काम करेगी, एलेस्टोनिया भी करेगी, लेसिथीन भी कर जाएगी, एलनस भी कर जाएगी। अब एलनस का ये होता है कि जो बच्चे खाते पीते ठीक हैं लेकिन वो उनको लगता नहीं, कहते जी माँ कहते जी खाता तो ठीक है लगता नहीं है, उसे देखें कहीं साइना वाइना तो नहीं है, कहीं देखें कि वीट एलर्जी तो नहीं है, वीट एलर्जी वाले बच्चों की ग्रोथ नहीं होती। बाद को डायरिया बहुत कॉमन फीचर है लेकिन इनकी ग्रोथ भी नहीं होती। तो नीमिया की वजह ढूंढें। मोटी होती, मोटापा, जो बच्चों का मोटापा है ना वो बहुत ज़्यादा जो अच्छा डील करती है वो है कलकेरिया कार, कलकेरिया कार। आगे चलेंगे, कलकेरिया फास दुबले पतले तो कलकेरिया कार मोटे पिलपिले। कलकेरिया कार की हड्डी नरम होगी, कलकेरिया फास की हड्डी सख्त होगी। कलकेरिया फास वाला दुबला होगा वो मोटा होगा, और बहुत ज़्यादा एक उसकी सिम्टम जो दो अगर सिम्टम आप याद कर लें कलकेरिया कार के, पांव ठंडे सर गर्म और स्वेटिंग वाइल्ड स्लीपिंग, चाहे वो कैंसर है, चाहे वो मिर्गी है, चाहे वो मेंटली रिटार्टेड है, चाहे वो रिकट्स है, कलकेरिया कार लगेगी, कभी फेल नहीं होती। चाहे वो खांसी है, चाहे वो निमोनिया है, बच्चे के सोते हुए सर पे पसीना है, पाँव उसके ठंडे, उसको उठाएं ब्रेन ट्यूमर ठीक करेगी, उठाएं बुखार उतारेगी। इतनी बड़ी दवाई है कि अगर आप इसकी दो चीज़ें समझ लें यार कितना आसान काम है, पाँव ठंडे सर पे पसीना। आप इस हमने इससे इतने ट्यूमर ब्रेन ट्यूमर मैंने ठीक किए, हमने इससे एपिलेप्सी ठीक की, हमने नहीं चलते थे बच्चे ठीक किए, हमने इससे रिकर्स ठीक किया, हमने इससे सांस के मसले ठीक किए। हमारे दो डॉक्टर दोस्त फोत हो गए हैं, डॉक्टर रियाज साहब, वो दमे में एक ही दवाई लिखते थे कलकेरिया कार। कलकेरिया कार सर पे बच्चा सोते हुए उसके पसीना आता है, पहले ये ज़रूर सवाल किया करें। हम दो सवाल तो बड़ा ही पूछते हैं जी, मुंह से पानी आता है तो हम कहते हैं ये सिफिलिटिक है, सर से पानी आता हम कहते हैं कलकेरिया कार, सर पे पसीना तो कलकेरिया कार। जो भी बीमारी कलकेरिया कार में इतनी ताकत है कैल्शियम में कि ये बड़े बड़े उलझे हुए फंसे हुए केस ठीक करते, इसका ब्लड रश करता है सर की तरफ। और जो मेटास्टेसिस कोई भी मेटास्टेसिस है कैंसर का है जो अल्टीमेटली ब्रेन के अंदर आता है वो कलकेरिया का आप ठीक है, बहुत बड़ी दवाई है, बहुत बड़ी दवाई। और की मैं चाबियां बता रहा हूं आपको यार, कलकेरिया कार की चाबी क्या है उसको समझना, इतनी बड़ी दवाई है आप पढ़ते रहे कई कई सफ़े काशीराम वाला ने लिखे हुए हैं, और यार हमने इसका बिल्कुल अंदर से ना चाबी निकाल लिया, हमने यूँ लगाओगे तो कलकेरिया कार खुलेगा क्या, पाँव ठंडे सर पे पसीने, है ना कमाल। इसी तरह हमने हर दवाई की यूं पकड़ा हुआ है उसको, जो मैं टिक टिक करके बोलता हूँ ना ये यूं पकड़ा हुआ मैंने इसको, और कभी फेल नहीं होती कलकेरिया का। आप बुखार में यूज़ करें, चाहे आप निमोनिया में यूज़ करें, चाहे आप एपिलेप्सी में यूज़ करें, चाहे आप रिकर्स में यूज़ करें, चाहे आप ब्रेन ट्यूमर में कैंसर में यूज़ करें, अगर दो चीज़ें आपकी कलकेरिया की आपने पकड़ी है ना, इतना आसान तो फिर कुछ नहीं हो सकता, इससे आसान नहीं हो सकता, इतना तो याद करना पड़ेगा। उठाएं जहां मर्जी लगाएं इसे, जहां मर्जी लगाएं इसको। सिलेशिया का सर्दी लगती है
गर्मियों में भी कंबल ओढ़ता है, उठा के लगाए जहां लगाना है, जहां मर्जी लगाए आपको रिजल्ट प्रोड्यूस करेगी। यहां ये सलेवरी ग्लैंड में एक बच्चा था मेरे पास शाह साहब का, उसको यहां सलेवरी ग्लैंड के अंदर स्टोन बन गया। तो सर्जन ने कहा कि ये चूंकि फेशियल नर्व भी यहाँ से गुजरी, अगर मैं इसको ऑपरेट करूँगा ये पैरालाइज भी कर सकता है, टेढ़ा हो सकता है। मेरे पास वो शाह साहब है, अभी कोई 25 साल पुरानी बात है, मेरा पीछे क्लिनिक होता था, मैंने उसको ट्यूबर क्लोनी थी स्लेशिया CM के, मैंने जब उसकी सिम्टम नहीं पूछा, मैंने कहा सर्दी लगती है इसको। अच्छा क्लिक करता है ना, आप जब सही रास्ते पर चल रहे हो ना आपका दिमाग बड़ा काम करता है। मैंने कहा तो गर्मियों में कंबल ओढ़ के सोता है, मैंने स्लेशियर CM की उसको डोज दी, मुझे दोबारा कहा, मैंने कहा महीने बाद कर, शाह आया शाह साहब आए वो तो खुशी से कहता है मैंने आज सर्जन को दिखा, कहता है इतनी माइक्रो लेवल की सर्जरी तुमने कहाँ इंग्लैंड लेके गए थे इसको, स्टोन गायब है। जो तीन मैंने उसने कहा इंग्लैंड लेके गए थे, कहाँ से कराई इतनी माइक्रो लेवल की, पर निशान भी नहीं है भाई। एक बच्चे बंदे को एज ए स्पर्मिया था, उसकी टेस्टिकल हर्निया टेस्टिकल इंजरी थी, मैंने उसको बैलस कोनियम और बैलस पर्नस दी। आप यकीन माने मुझे मेरा दोस्त है डॉक्टर अभी कहता है यार इतनी माइक्रो लेवल की सर्जरी होम्योपैथी दवाइयाँ करती हैं, उसके नॉर्मल स्पर्म हो गए महीने दो बाद, कि वहाँ इंजरी की वजह से ऑब्स्ट्रक्शन आ गई थी। तो ग्लैंड इंजरी की हमें पका, ग्लैंड इंजरी की कोनियम और बैलेंस पर बड़ी दवाइयों में शुमार होता है, तो मैंने इसकी इस बेस पे इसको अप्लाई की। तो कॉन्स्टिट्यूशनली रेमेडीज पे आपको ग्रिप रखना, उसको समझना, आप उठा के जहाँ मर्जी लगाते जाएं उसको। हमने तो कलकेरिया से बेशुमार मरीज ठीक किए, हमने तो सिलेशिया से बेशुमार लोग ठीक किए, हमने तो सैकड़ों लोगों की जो गर्मियों में भी सर से टोपियाँ नहीं उतारते थे, हमने सुरेशिया दे दे के उनकी टोपियां उतारी। हाँ वो कहते मैं जरा सी हवा लगती है मेरा सर दर्द शुरू हो जाता है। तो कहा हमने लेकसिस से इतना रिजल्ट लिया हुआ, हमने लेकसिस से, हम तो 40 साल बाद औरत को पकड़ा ही लेकसिस पे है। आप जितनी कंप्लेन आती है उसको हड्डियों का दर्द है, उसको कुछ है, उसको कक लेक्सिस पे आप जाए 40 साल 70-80% औरतों ने आपको लेक्सिस की मिलेंगी। ये आसान, ये है सिंप्लीफाई, इस तरह हम जल्दी देखते हैं। आपके पास 100 औरत आती है 40-50 साल की, आप करें उसको कह दें लेक्सिस मिलेगी, 4 सिम्टम पूछें, गर्मी लगती है, घबराहट, हार्ट फ्लैशेस, कपड़े तंग, दरवाजे खुले, लेक्सिस। मुझे तो कई औरतें आगे कहती हैं तू पीर तो नहीं है, तेरे पास कोई जादू है, तेरे पास कोई मक्कल है, यही मक्कल है, यही जादू है कि आपकी ग्रिप है। जॉन्डस चेलिडोनियम, हम 2 दिन के बच्चे को 2 दिन चेलिडोनियम खिला देते हैं, 2 दिन में हमारे पास जॉन्डस ठीक हो जाता है, 2 दिन में ना हो तो 2 दिन और खिला देते हैं। बहुत ज़्यादा हाई ग्रेड हो तो क्रोटेलस दे देंगे। बहुत सारी दवाइयाँ जॉन्डस की, जी मैं गिनवाऊँ आपको, चुनेंथिस, चिनोपोडियम, मैगम्योर, लाइकोपोडियम, मक्सा, डोलिकोस, टीलिया, माइरिका, ठीक है, एसिड पिक्रिक, कार्सिनोसन, ट्यूबरक्लोनियम, मतलब जंडस की बहुत गई है आपकी, कार्डवस मेरिनस, चिनेंथिस, लेकिन आप ये 3 दवाइयों की भी जरा ग्रिप देखें, क्रोटेलस, फिर TNT, टेलोटोलस, TNT, पॉइजनिंग किस्म के जंडस हम 1-1 हफ्ते में ठीक करते हैं,
सीलिक डिजीज में बोल गया हूँ यार, आगे चले। नेफ्रोटिक सिंड्रोम भी आता है इस स्टेज में, कार्सी ट्यूबर में डोरियम लाइको एपस कल्केरिया आर्स कॉल्चिकम बहुत कॉमनली यूज होती हैं। नेक्स्ट ही खेचे यार, अब डेढ़ घंटा हो, ढाई घंटे हो गए। सीलिक हो गया, रीनल कॉलकलिया आ गई, कार्सी बैक्सिलम लाइको इकोलाई क्लेस्मेला क्लेप्सिला सल्फर बर्बरस थलास्पी रोआटिका यूरो, ये बहुत कॉमन दवाइयाँ हैं। रूमेटिक फीवर, ये मैं बोल गया हूँ पहले, बोल गया हूँ रूमेटिक फीवर, आगे चला। इस बेड वेटिंग, ये बड़ी कंप्लेन आती है, बच्चे पेशाब करते हैं। हमने वैसे बनाया हुआ कालीफाज कास्टिकम एक्जिटम हम देते हैं, कालीफाज एक दिन, दूसरे दिन कास्टिकम, तीसरे दिन एक्जिटम, मैक्सिमम बच्चे इसी से ठीक होते हैं। फिर भी ना ठीक हो तो प्लांटेगो हम दो, एक दो 200 की दे दें, 30 की दे दें, प्लांटेगो ठीक कर देती है। बच्चों में सिपिया बहुत अच्छा ठीक करती है, रस्टक्स बेलाडोना करती है। हमारे पास तो तीन चार ही चलती हैं, सच्ची बात है। मैं ये इनसे मैं निकलता हूँ, कालीफाज कास्टिकम इकोजीटम, मैं इससे निकलता हूँ तो फिर मैं कहीं आगे जाता हूँ, फिर सिपिया लगा दूँगा, करियाजोर लगा दूँगा या प्लांटेगो, लेकिन रेयर कम। नहीं बच्चों में हम ये ऑनलाइन में देखे इकोजिटम 30 हफ्ते की बना के दे देते हैं, इसी से बहुत सारे इसी से ठीक हो जाते हैं। कोई बच्चा है उसको साथ प्लांटिगो 200 की दे देते हैं, बच्चों में बहुत ज़्यादा कंप्लेन आती है तो हम उसको सिपिया फिर दे देंगे, ऑर्डर यही चलता रहेगा, काली घास कास्टिक हम आगे सिपिया 30 में लगा देंगे। फिर जिनको टीथ ग्राइंडिंग होती है, बच्चे जो होते हैं ये वाले जो थर्ड वॉर्मल, इनमें साइना, अगर वो दांत पीसते हैं तो साइना दे देते हैं, वही बेड वेटिंग को भी ठीक कर देते हैं। और जिनको जिनको पेशाब चलता रहता है उनको सिक्यूला दे देते हैं, और बाकी रस्टॉक्स है और बेलाडोना है, बच्चे रात को डरते हैं चीख मारते हैं तो बेलाडोना दे देंगे, लेकिन कॉमन प्रैक्टिस मेरी कालीफाज कास्टिकम इकोजिटम की है। ठीक है, एसिड बेंज और बेंजोनिक एसिड और एसिड नाइट्रिक हम वहाँ यूज़ करते हैं जो बच्चे माँ आके कहती है कि वो डॉक्टर साहब पेशाब तो करता ही करता है, लेकिन जी बो होती ना कमरे च निकल जाए, तो फिर हम एसिड नाइट्रिक या बेंजोनिक एसिड दे। ठीक है जी, वेसिकेरिया रात का पेशाब होता है वो बड़ों में भी होता है, जो वेसिकेरिया वाला रात की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है, लेकिन वो उसका एस्केप नहीं करता, हम बात कर रहे हैं एस्केप करने की, निकल जाना। वेसिकेरिया फ्रीक्वेंसी रात की ज़्यादा है। चलें जी चेक करो ना कितने, बुट्टा साहब 9:30 ये हो गया ना, डेंटेशन पीरियड ज़्यादा सारा हो गया, टाइका भी हो गया, ये हो गया यार। कद, चलो मैं आपको कद का भी नुस्खा बता देता हूँ। अच्छा कद में ना ये दवाइयाँ बेस हैं, ये बेस हैं, हर किस्म के कद में ये ज़रूर लगेंगे। अब कद बढ़ाने के लिए जो हमारे पास दवाई है ना, हड्डी को के अंदर लचक पैदा करने वाली है, वो है लाइकोपोडिया। इसकी फलॉसफी भी मैं समझा देता हूँ। ये ऑब्स्ट्रक्शन है फारसी ट्यूबर में डोरिनम, कद रोकने की, लचक पैदा करना, हड्डी के अंदर लचक पैदा करना, किसी भी चीज़ के अंदर लचक पैदा करने के लिए लाइकोपोडियम है। और फिर जो इसके अंदर जो होता है ग्रोथ हार्मोन की सिक्रीशन नहीं होती, ये जो कार्सी ट्यूबर मेडोरिनम में ये ऑब्स्ट्रक्शन रिमूव करेंगी ग्रोथ हार्मोन पैदा करने के लिए। इसकी आपको फलॉसफी भी बताऊँ, इसके पीछे हमने बहुत ट्राई की, बहुत दवाइयाँ मैंने ट्राई की जी कद बढ़ाने के लिए, ब्राटा का आप दो, ब्राटा म्योर दो, फलां दो, कोई भी नहीं। फिर हम इस पे आए, लाइकोपोडियम सख्ती कम करेगी और लाइकोपोडियम स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगी। इसके बाद हम आयोडम देते हैं, आयोडम ये होती है कि ग्लैंड जो है उसकी सक्रीशन को तेज कर देती है,
ग्रोथ हार्मोन की सिक्रेशन बढ़ा देगी, वो नरमी पैदा करेगी, वो ऑब्स्ट्रक्शन रिमूव करेंगी, ये सिक्रेशन बढ़ाएगी, वो बोन के अंदर जो सख्ती है उसको नरम करेगी, ऑरोमेट बोन को पावर देगी, स्ट्रेंथ देगी, कद बढ़ना शुरू हो जाएगा। पूरी फिलॉसफी, पूरी साइंस पे काम करिए, सैकड़ों नुस्खे हमने बनाए और सैकड़ों हमने अल्टीमेटली ये शाजर नाजरी कोई बच्चा है जिसका कद ना बढ़ता। ठीक है जी, अब हमारा आधा हिस्सा रह गया, वो आज नहीं हो सकता। वन एम महीने में 3 डोजेस, ये सीक्वेंस ये है ना, कार्सी ट्यूबर तो हमने बेस करनी है ना, उसके बाद आपने लाइको फिर आयोडम, लाइको को पहले लगाएं, आयोडम को पहले लगाएं, दोनों एक दूसरे के कंप्लीमेंट्री हैं। ये बड़ा देख के बनाया गया है, बहुत इस पर काम किया गया है। लाइको कंट्री, लाइको के बाद आयोडम दें तब भी काम करेगी, आयोडम के बाद लाइको दें तब भी काम करेगी। ओरोमेट साथ बोन को ताकत देने के लिए, मिनरल सारों को मतलब एक उस पावर में रख, एक कंपोजिशन में रखने के लिए ओरोमेट का इस्तेमाल करेंगे। हड्डी को पावर देगी, स्ट्रेंथ देगी, तब हड्डी बढ़ेगी ना। आप देखें ना, यहाँ हम इसको नरम भी कर रहे हैं हड्डी को, उसके अंदर लचक पैदा कर रहे हैं, ग्लैंड की सेक्रेशन को हम बढ़ा रहे हैं, मायाजमेटिक ऑब्स्ट्रक्शन को रिमूव कर रहे हैं, पूरा इस पे का एक दवाई कोई भी यहाँ काम नहीं करेगी। ठीक है जी, कोई सवाल?